Okay, good morning everyone. So before we proceed with the new subject, my question to you: what is your expectation from AISSM? Are you aware of the subject by any chance? Not aware at all. Did you get to read the ICA module a little bit? Thoda bahut bhi ICA module nahi padha. Kuch bhi nahi. You have no clue what the subject is. Okay. Any preconceived notion from people what the subject is? मतलब लोगों से कुछ सुना होगा तुमने, कुछ घटिया लाइक याद करना पड़ेगा, एग्जाम में लिख के आना पड़ेगा, है ना? ऐसा कुछ सुना है ना पक्का से? रट्टा मारना पड़ेगा. अच्छा, और कुछ इलॉजिकल सब्जेक्ट आकाश निकाल दिया होता, ये भी सुना है क्या? अच्छा. सो लिसन टू मी केयरफुली व्हेन यू टॉक अबाउट AISSM. बिफोर वी गेट इनटू डिटेल ऑफ द सब्जेक्ट, लेट्स रियली अंडरस्टैंड व्हाई डू वी हैव दिस. Like strategic management, if you remember, if you're coming from CA Foundation, you have something called as business commercial knowledge. And why was BCK taught to you? See, if you're a chartered accountant, what is the expectation from you? Either you'll start practicing as a CA, or you'll act as a consultant to certain businesses. For example, there are a lot of very famous consulting firms in India. They're like global firms. Have you heard of firms called BCG? Boston Consulting Group करके एक बहुत famous consulting firm है. दूसरा मैकेंजी करके, आई एम टॉकिंग अबाउट दुनिया के सबसे बड़े कंसल्टिंग फर्म्स जिनके फ्रंट ऑफिसेस बॉम्बे के अंदर है, गुड़गांव के अंदर है. व्हाट डू दीज कंसल्टिंग फर्म्स डू? एनीवन? कंसल्टिंग का मतलब क्या होता है? एडवाइस. एंड हाउ डू एडवाइस? इफ समवन कम्स टू यू, कैन यू हेल्प मी आउट विद दिस बिजनेस प्रॉब्लम? हाउ डू एडवाइस? बाय योर नॉलेज. यू विल एनालाइज द सिचुएशन फर्स्ट. Okay. Let me ask you a question. Chalo, let's start with a very simple question. Thoda tumko ek in, like you know, at least insight milna chahiye ki hum kya discuss karne wale hain. Assume kijiye, you're going for an interview. You are a qualified chartered accountant. You're going for a consulting firm ka interview. And they give you a question. Question is in a form of case study. Ek paper mein case study likha hua hai. For example, you are appointed as a consultant for a denim manufacturing company. You are appointed as a consultant for a denim manufacturing company. A company hai jo denims banati hai. This company is running into losses for last 5 years. Aap is company ko kaise consult karenge? Ye aapka question hai. Assume kijiye BCG, McKinsey jo bade firms hai, ab wahan pe interview ke liye gaye the. Like on an average, if they hire a chartered accountant, they pay somewhere around 20-25 lakh rupees. And that's the only question for the interview. Aap is question ko kaise approach karenge? You are appointed as a consultant for a denim manufacturing company. Company is running into losses for last 5 years. How will you consult? Question samajh mein aaya kya? How will you consult? You are a consultant. Throw me your answers. It's fine. Whatever comes to your mind. Losses ki causes kya hai? Wo identify karenge. Okay, so are you going to ask question in the interview? See, are you going to ask question in the interview? Okay, and if I refuse to answer, anyone else? Report of last 5 years. Okay. See, he very rightly pointed out, you need to ask questions. Now, this is the biggest problem. When you are approaching a consulting firm or you are a part of a consulting firm, the biggest question is, kya hame question puchna allowed hai? And, you know, this is where people really realize, ki yaar, no, I am hired as a consultant, mujhe shayad answer dena chahiye directly. That is not expected. The first rule of consulting is, you are supposed to understand what are you getting into. So, ideally, you were supposed to ask 15-20 questions. For example, kya aap sirf denim se banate ho, kuch aur bhi banate ho? Number one, are you selling only in India or are you selling abroad as well? Like, matlab domestic entity hai ya aap export bhi karte ho? Number three, aap core manufacturer ho ya aap sirf trader ho? Kisi se purchase karke fir bechte ho aap? Kya aapne innovation ke liye kuch socha tha? Aapke core competitors kaun hai? Last 4-5 saal se jo losses ho rahe hain aapke, kya ye प्योरली डिमांड की फॉल की वजह से है या कोई नया कॉम्पिटेटिव सब्सिट्यूट प्रोडक्ट आ चुका है? आई एम ट्राइंग टू से देर कैन बी एन नंबर ऑफ रीजंस. नाउ व्हाई डू आई नीड टू नो ऑल ऑफ देम? लाइक AISSM, इफ यू आस्क मी, लुक एट द नेम, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट. व्हाट इज स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट? मेकिंग अ स्ट्रेटेजी टू रन अ कंपनी इन अ मोर इफेक्टिव वे.
or taking a company from one position to a different position. How can I take a company to a different position? By making a strategy. The question number one is, what is a strategy? Question number two is, which strategy should I think about in the right time? So when I look at this subject, if you really want to understand the basics of business, the basics of business processes, they all are combined together. Now, you know, originally this subject was called as information technology, only IT. Now in EIS, you have technically five chapters. Out of five chapters, look at the chapter number one ka name. First chapter ka sirf naam dekhna. We'll discuss individual chapter ka matlab kya hai. Look at the name of the first chapter. Automated business processes. To uske liye sabse pehle mujhe samajhna padega business process ka matlab kya hota hai. Then I'll think about automation. That is the second step. To business process kya hai? Ek simple question again. Agar aap koi bhi interview ke liye jaate ho, articleship ke interview ke liye, aapse question puchta hai, give me any example of a business process. Kya example loge? Example of a business process. Any example. कोई भी बिजनेस प्रोसेस. ग्रुप वन पढ़ा है, कुछ तो पढ़ाया होगा पक्का. परचेस प्रोसेस पढ़ा है, परचेस प्रोसेस, कॉस्टिंग, मटेरियल चैप्टर, परचेस प्रोसेस पढ़ाया होगा पक्का से. इज दैट अ बिजनेस प्रोसेस? दैट इज अ कोर पार्ट ऑफ अ बिजनेस कंपनी, इट इज अ बिजनेस प्रोसेस. चलो अगर मैं बोलता हूं परचेस को ही एक दूसरा वर्ड बोलता हूं, आई से परचेस प्रोसेस कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज प्रोक्योरमेंट टू पे. क्या बोला मैंने? Procurement to pay, मतलब basically raw material procure करने से लेकर के उसके लिए जो पैसा pay करते हैं उसका पूरा process can be called as P2P. Now देखो fancy term है, purchase process आपको मालूम है, same ही चीज के लिए दूसरा word क्या है? Procurement to pay. तो एक business consultant क्या बोलेगा? I'm looking at P2P process. तो बोलेगा what is P2P? You know the purchase process, but you don't know the term P2P. Do you get my point? So business process ये chapter आपको सिर्फ आपको ये बताएगा एक नॉर्मल कंपनी के अंदर अलग अलग कैटेगरीज के प्रोसेसेस क्या हो सकते हैं. परचेस के बाद में सेकंड इंपॉर्टेंट प्रोसेस, हैव यू हर्ड ऑफ सेल्स प्रोसेस? उसके लिए दूसरा वर्ड क्या हो सकता है? कैन यू थिंक ऑफ अ फैंसी नेम? इफ आई से परचेस के लिए प्रोक्योरमेंट टू पे, व्हाट कैन बी द अदर नेम फॉर सेल्स प्रोसेस? इट्स कॉल्ड एज ऑर्डर टू कैश. इट्स कॉल्ड एज ऑर्डर टू कैश. सेल्स ऑर्डर रिसीव करने से लेकर के आपने गुड्स डिलीवर किया और उससे जो आपको कैश रिसीव हुआ, दैट इज कॉल्ड एज ऑर्डर टू कैश. नाउ आई एम ट्राइंग टू से, एक इंसान बोलेगा इसको याद कर लो डायरेक्टली, मैं बोलता है पहले तुम अलग अलग सोचो तो सही, ऐसा क्यों बोल रहे हैं? तो आज टुडे विल टेक एन एग्जाम्पल ऑफ यू नो डीमार्ट, विच इज अ वेरी फेमस कंपनी. विल कंपेयर डीमार्ट विद वॉलमार्ट. क्या आर दे ऑन लाइन, लाइक यू नो गोइंग इन लाइन विद द यू नो वॉलमार्ट का बिजनेस? उनके लिए अगर मेरे को ये ऑटोमेटेड बिजनेस प्रोसेस लगाना हो तो मैं किस तरीके से सोचेगा? सिर्फ सोचना. हम चैप्टर नंबर वन के हेडिंग के बारे में बात कर रहे हैं, हम किसी भी कॉन्सेप्ट के अंदर गए भी नहीं है. सिर्फ आज एक ओवरव्यू है कि जो सब्जेक्ट के लिए एक मिसकंसेप्शन है कि मेरे को सिर्फ याद करने का. हाँ यार, मैं तुमको लास्ट मे 19 का, नवंबर 19 का पेपर दिखाएगा, कुछ पार्ट से जो याद करना पड़ेगा. याद है क्वेश्चन नंबर वन क्या है? फंक्शंस ऑफ आरबीआई. क्या याद करना पड़ेगा इसके लिए? मतलब अगर थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग है, लॉजिकल रीजनिंग है, एंड इफ यू आर अवेयर ऑफ यू नो फैक्ट्स अराउंड यू, यू कैन डेफिनेटली आंसर दोस क्वेश्चंस. अगर आप सही में अंडरस्टैंडिंग पे फोकस करोगे ना, तो एग्जाम भी पास करना मुश्किल नहीं है. एंड ट्रस्ट मी, इट वर्क्स रियली वेल. बट दैट डिपेंड्स अपॉन हाउ यू वॉन्ट टू लुक एट समथिंग, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. चलो हमने बिजनेस प्रोसेस के अंदर एक काम करते हैं, तीन अलग अलग कैटेगरीज के बारे में डिस्कशन करते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे. ठीक है, बिफोर वी प्रोसीड लेट्स लुक एट दीज थ्री कैटेगरीज. सिर्फ तीन नाम है, ये अपना मॉड्यूल ओपन किया मैंने सिर्फ तीन कैटेगरीज दिखाने के लिए. इन्होंने बिजनेस प्रोसेस को तीन कैटेगरी में ऐड किया. फर्स्ट वाला देखो कौन सा है? ऑपरेशनल प्रोसेस. सेकंड कैटेगरी क्या बोलता है? थर्ड क्या बोलता है? कैन यू गेस तीनों का मतलब क्या होगा? सिर्फ यू नो यू नीड टू लुक एट द वर्ड, थिंक अबाउट अ बिजनेस एंड देन कम टू अ कंक्लूजन. व्हाट कैन बी ऑपरेशनल प्रोसेस? कहने से कोर बिजनेस जो रहेगा, तो अगर एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की परचेज हो गया, सेल हो गया, कहने से वो मेरे ऑपरेशन के अंदर आना चाहिए. Yes or no? What can be a supporting process? A process which is going to support your core business process. So it can be my, can I say HR process? Like recruitment of right people at right time in right department. Sahi insaan ko sahi samay pe mujhe hire karna padega sahi department ke andar, taki mera operations strong ho paye. So can I say operations mein mera core business aa gaya, purchase aa gaya, sale aa gaya, aur mera supporting process can be HR. That is one example. थर्ड वाला, लुक एट द वर्ड मैनेजमेंट प्रोसेस. ये ट्रिकी है और बहुत सारे लोग बोलते हैं ये इलॉजिकल है, और मैं बोलेगा सबसे लॉजिकल यही है. लुक एट द थर्ड वर्ड मैनेजमेंट प्रोसेस. एनी एग्जांपल? फ्रॉम द डायरेक्टर टू द शेयर होल्डर्स, यू ऑलमोस्ट ऑन द राइट पाथ, बट एन एग्जांपल कैन बी वेरी हेल्पफुल. यू हैव रेड अ चैप्टर ऑन दिस कॉस्टिंग एंड एफएम, तुमको बजट्स पढ़ाते हैं.
बजटिंग पढ़ा है क्या? व्हाट इज बजटिंग? यू नो बजट प्रिपेयर करना. व्हाट इज बजटिंग? एस्टिमेट. एंड व्हाई डू वी एस्टिमेट? स्टैंडर्ड कॉस्टिंग पढ़ा है? सुना है क्या? स्टैंडर्ड कॉस्ट माइनस एक्चुअल कॉस्ट वेरियंस निकालने के लिए. व्हाई डू यू फाइंड आउट द वेरियंस? कि हम सही पाथ पे हैं क्या. तो मैनेजमेंट प्रोसेस का काम क्या होता है? मॉनिटर करना या मेजर करना या इवैल्यूएट करना कि हम जो परचेस कर रहे हैं क्या सही प्राइस पे परचेस कर रहे हैं, सही क्वालिटी परचेस कर रहे हैं. सुना क्या? ईओक्यू. ताकि हमारा जो क्वांटिटी परचेस किया उसके लिए प्राइस पर यूनिट कम से कम होना चाहिए. सो आई एम ट्राइंग टू से मैनेजमेंट प्रोसेस का ऑब्जेक्टिव है कि जो बाकी दोनों प्रोसेस है वो एक्चुअली में इफेक्टिव तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं. वो मेरे लिए थर्ड कैटेगरी बन जाएगा. मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूं ये एक्चुअली में उन्होंने पांच चैप्टर जो है ना अलग अलग पांच एरिया से बना करके बनाया है. हाँ, आप ये आर्ग्यू कर सकते हो कि पांचों चैप्टर को 100% रिलेशनशिप होना नहीं पॉसिबल है. पांचों चैप्टर अलग अलग दुनिया में लेके जाएंगे आपको ईएएस के. बट सिर्फ एक चीज नोटिस कीजिएगा, मैं आई एम जस्ट ट्राइंग टू से कुछ कुछ एग्जांपल्स इतने ब्रिलियंट लिखे हुए हैं. इफ यू रियली वांट टू अंडरस्टैंड देम इट विल रियली चेंज द वे यू लुक एट योर बिजनेस. चलो एक एग्जांपल लेते हैं. लेट्स ओपन वॉलमार्ट एंड डीमार्ट का एक एनुअल रिपोर्ट. थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग देना उसके बारे में बात करते हैं. डीमार्ट. नाउ क्वेश्चन नंबर वन, इज इट अ लिस्टेड कंपनी? डीमार्ट लिस्टेड कंपनी है क्या? पक्का? स्टॉक प्राइस अप्रोक्सीमेटली करंटली इट इज ट्रेडिंग एट 1800 टू 1900 के रेंज के अंदर. 2017 के अंदर इस कंपनी का आईपीओ आया था. आईपीओ का इशू प्राइस था 300 रुपए. आईपीओ का इशू प्राइस था 300 रुपए. फर्स्ट डे लिस्टिंग गेन बोलते हैं, मतलब द डे द स्टॉक्स गेट लिस्टेड. डू यू गेट माय पॉइंट? लिस्टिंग गेन वॉज 100% प्लस. द स्टॉक वॉज लिस्टेड एट 604 रुपीज, 604 रुपए पे. मतलब जिसका इशू प्राइस 300 रुपए, 299 टू बी स्पेसिफिक, वो फर्स्ट डे लिस्ट हुआ था 600 रुपए के ऊपर. क्यों? दैट इज अ बिग क्वेश्चन. एंड जस्ट थिंक अबाउट दिस, 2017 से इट्स बीन जस्ट 2.5 ईयर्स. इट्स बीन जस्ट 2.5 ईयर्स. इफ यू लुक एट द इशू प्राइस ऑफ 300 रुपीज, फ्रॉम देयर वी हैव रीच्ड 1800 रुपीज. नाउ व्हाई विल अ स्टॉक गो सो अप सिग्निफिकेंटली? एंड डू नॉट फॉरगेट, इन लास्ट 2 ईयर्स इंडिया में सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक स्लो डाउन है. आपने फ्राइडे को ही जीडीपी का नंबर देखा होगा, वी हैव रीच्ड 4.5. मतलब द टाइम व्हेन द इकोनॉमी इज नॉट परफॉर्मिंग वेल, उस टाइम पे अगर किसी कंपनी का स्टॉक इतना सिग्निफिकेंटली अगर काम करता है. सो द बेसिक क्वेश्चन इज व्हाट इज विच इज रियली गुड इन द कंपनी विच इज टेकिंग अप इट सो हाई. नाउ इफ यू रियली आस्क मी इन सिंपल टर्म्स, डीमार्ट ना एक्चुअली में इंडिया का वॉलमार्ट है. नाउ बिफोर वी गो टू द यूएस वॉलमार्ट, लेट्स रीड अबाउट इंडियन वॉलमार्ट कि वो क्या बोलता है. एनुअल रिपोर्ट, एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ यू नो व्हाट एनुअल रिपोर्ट इज. विल डिस्कस अबाउट दैट इन डिटेल एज वेल, बट अभी के लिए मैं सीधा कोर फोकस पे आता हूं. मैं डीमार्ट का जब एनुअल रिपोर्ट ओपन करता हूं, मुझे आपको 2-3 चीजें दिखानी है. सबसे पहले दिस इज मिस्टर राधाकृष्ण दबानी इज द फाउंडर. इंपॉर्टेंट चीज, आवर बिगिनिंग, रीड दिस लाइन. डीमार्ट टुक 8 ईयर्स टू स्टार्ट इट्स फर्स्ट. नाउ द क्वेश्चन इज आज की तारीख में कितने स्टोर है इनके पास में? एनी गेसेस? अप्रोक्सीमेटली कितने स्टोर्स? नाउ थिंक अबाउट दिस, व्हाई डिड यू टेक 8 ईयर्स टू स्टार्ट 10 स्टोर्स एंड देन विद इन सडनली 10 ईयर्स यू आर एट 180 स्टोर्स अप्रोक्सीमेटली? डू यू नो वॉलमार्ट के पास कितने स्टोर्स है? वॉलमार्ट के पास कितने स्टोर्स है? एनी गेसेस? 11,300. कितने? हमारा पॉपुलेशन यूएस पॉपुलेशन. डिफरेंस उनको मालूम है? डिफरेंस उनको मालूम है? थिंक अबाउट दिस, एक कंपनी का इतना सोर्स है एंड दे हैव अ प्रेजेंस अक्रॉस द वर्ल्ड. दे आर इनटू मोर देन 25 कंट्रीज टुडे वॉलमार्ट, एंड दे स्टार्टेड इन 1970 के आसपास अप्रॉक्सिमेटली. दिस स्टार्टेड इन 2000. इट्स बीन ओनली 18-19 ईयर्स. वाई आर वी डिस्कसिंग ऑल दिस? इट विल ऑल गेट कनेक्टेड. जस्ट स्टे ऑन द टॉपिक वेयर वी आर. व्हेन आई लुक एट डीमार्ट, एक वर्ड है सबसे पहले, विजन एंड मिशन. दो वर्ड आपने सुना होगा, ये दो वर्ड के बारे में. अगर आपने फाउंडेशन पढ़ा है उसमें बिजनेस कमर्शियल नॉलेज एक सब्जेक्ट है, वहां आखिरी में एक चैप्टर था डेफिनेशंस करके. डोंट वरी, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो वापस से आने वाले हैं ये दोनों टर्म्स. स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के अंदर एक चैप्टर है विजन और मिशन के ऊपर. लेट मी जस्ट टेल यू इन वन सिंगल लाइन व्हाट दीज टू वर्ड्स मीन्स. विजन का मतलब होता है एज अ कंपनी हम अपने आप को नेक्स्ट 5-10 साल के अंदर या आने वाले टाइम में कैसे परसीव करते हैं. हाउ डू वी सी आवरसेल्व्स इन फ्यूचर कैन बी कॉल्ड एज विजन. दैट इज वेयर डू वी वॉन्ट टू बी एज अ कंपनी. हम कहां जाना चाहते हैं वो मेरे लिए क्या बन जाएगा? विजन बन जाएगा. मिशन क्या होता है? आज की तारीख में
आप कहाँ हो और क्या काम कर रहे हो वो आपका मिशन होता है। तो आप एक काम करो, नोटबुक्स निकालो, दो वर्ड लिखो, और देखो हर दिन आपको ना हमारा अप्रोच क्या है वो डिस्कस करेंगे लास्ट के अंदर। आपको एवरी डे इन क्लासरूम व्हेन वी आर डिस्कसिंग इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स कुछ ना कुछ लिखते रहना पड़ेगा। मोर यू राइट यू विल एक्चुअली गेट अ बेटर अंडरस्टैंडिंग। गिव इट अ शॉट एंड यू विल एक्सपीरियंस दिस। गिव अ हेडिंग, डेफिनेशन ऑफ विजन एंड मिशन। डेफिनेशन ऑफ विजन एंड मिशन। फर्स्ट वन विजन। विजन के आगे एक डैश करके वर्ड लिखो, वेयर डू यू वॉन्ट टू बी। विजन के आगे लिखो, वेयर डू यू वॉन्ट टू बी। एंड मिशन के नीचे लिखो, हु यू आर एंड वॉट डू यू डू। हु यू आर एंड वॉट डू यू डू। Who you are and what do you do? मतलब can I say vision is more of futuristic in nature and mission is focusing on the current scenario. But at the same time, a very big question. अगर हमें हमारा mission statement नहीं मालूम है तो vision define करना बहुत मुश्किल है। If you do not know your current position, if you don't know where you stand today, आप अपना vision define नहीं कर सकते आसानी से। Just read the vision and mission. At DMart, we continuously research, identify and make available new products and categories to fulfill our customers' everyday needs. Have you been to DMart, anyone? Have you been to DMart? It's a normal departmental store. Do you see any innovation? No. It's a normal departmental store. Why the company is doing so good? One simple aspect. Bargaining power. Now how? On an average, on every product you buy at DMart, there is some offer. जो भी मार्केट प्राइस रहेगा फर्क नहीं पड़ेगा, 5% 6% 8% इस समय तुमको लगेगा यार 5% से क्या होता है, पर अगर तुमको सेम पार्ले जी के बिस्किट वगैरह 5% मिल रहे हैं जो कहीं और नहीं मिलेगा, यू लाइक इट। और इंडिया के अंदर सिंपल है, तुमको किधर भी डिस्काउंट मिलेगा हमको पसंद आता है। समझ रहे मेरा बात? हमारा कंजम्पशन डिमांड बहुत ज्यादा है बिकॉज हमारा पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। तो डिमांड इज नॉट अ मैन्युफैक्चरर। उसका काम क्या है, मैं सिर्फ प्रोक्योर करेगा सारे बड़े बड़े मैन्युफैक्चरर से, एंड देन आई विल रीच माई कस्टमर्स डायरेक्टली and I'll try to play with the economies of scale. Simple है, HUL directly आके मुझे product नहीं बेचता है, पर HUL demand को बेचेगा और demand मुझे आके directly बेचेगा। तो जब जब demand का overall consumption बढ़ते जाएगा तो demand का bargaining power HUL से भी बढ़ेगा। तो अगर आप मुझे पूछोगे ना, HUL का maybe आने वाले time में profit percentage में थोड़ा सा आपको decline दिखेगा, पर demand का वही growth होना शुरू हो जाएगा immediately. So I'm trying to say they know what they're playing with. They're playing with direct customers and वो सब consumption needs पे काम करना चाहता है। दूसरा चीज, जैसे उसको समझ में आता है that एक consumer 1000 category का product consume कर रहा है, इन 1000 में से 100 ऐसे products हैं जब brand का कोई relevance नहीं है। 100 ऐसा product है जहां brand का कोई relevance नहीं है। For example चीनी। Do you get my point? जहां brand का relevance थोड़ा कम हो जाएगा, वो क्या करेगा? Same product खुद भी procure करके अपने नाम से बेचना शुरू करेगा। Are you getting my point? Basically, जहां उसको मार्जिन ज्यादा दिख रहा है ना वो वहां काम करेगा। ये सब क्या है? ये एक मैनेजमेंट का स्ट्रेटेजिक विजन है, स्ट्रेटेजिक मिशन है। मैं क्यों बोल रहा हूं ये सब कुछ? क्योंकि यहीं से ही आपके एक बिजनेस के मॉडल का शुरुआत होता है, और जब बिजनेस मॉडल आएगा तभी आप सोचेंगे बिजनेस प्रोसेस के बारे में। जब आप सोचेंगे आने वाले 5 साल के अंदर, अगर डीमार्ट का अगर इफ यू आर द टॉप लेवल मैनेजमेंट, आपका ड्रीम क्या रहेगा? फ्रॉम 175 वेयर वी स्टैंड टुडे, आई वांट टू रीच एट 1000 स्टोर्स। टू रीच एट 1000 स्टोर्स द जर्नी इज नॉट गोइंग टू बी सिंपल। Remember, 10 to 100 is simple. 100 to 1000 will be 10 times more people to run those stores. 10 times more people who are coming into that store. And it's not going to be easy every day. Like for example, bolta hu, DMart ke tum store mein enter karega na, uske pehle tumhara checking hota hai pura ka pura. Tumhara jo bag hai, usko seal kiya jata hai pura ka pura. Because usko malum hai, chori hona bahut asaan hai. Because jis, like kitna sara product pada rahega suddenly around us. It's not going to be easy. I'm trying to say हर business को अपने problems को identify करना पड़ेगा। इसके लिए सबसे पहले उसको vision और mission set करना पड़ेगा, फिर वो problems ढूंढेगा, फिर जाकर के वो core business process के ऊपर आएगा। समझ रहे हो क्या मेरा बात? नीचे लिखो note. Top level management, keeping in mind their vision and mission. Designs different categories of business processes. Designs different categories of
business processes, comma, broadly, comma, broadly, they can be categorized into following. Broadly, they can be categorized into following. Number one, operational processes. Number one, operational processes. Hold on here only, that's it. I'm trying to say, बिना विजन मिशन के आप बिजनेस प्रोसेस के बारे में आगे नहीं बढ़ने वाले हो. अब मैं यहीं से आपको थोड़ा सा एक और दूसरा एग्जांपल दूंगा. डरने का जरूरत नहीं, मैं आपको क्या बोल रहा हूं, दिस इज अ ओपन एंडेड सब्जेक्ट. आपने ईआईएस एसएम हो गया, ऑडिटिंग हो गया, इनके बारे में कोई आज तक का प्री कंसीव नोशन नहीं रखने का, एकदम ओपन एंडेड सिनेरियो से आगे बढ़ने का है. अब एक दूसरा एग्जांपल बोलता हूं, वॉलमार्ट व्हेन दे शिफ्टेड टू चाइना. सिर्फ ट्राई करना समझने का, हम यहां वापस आएंगे. जस्ट टेक अ ब्रेथ फॉर 2 मिनट्स एंड जस्ट लेट्स गो बैक टू अ डिफरेंट सिनेरियो. Walmart, when they went to China, let me show you a statistics, chota sa. Now again, ye case study hai, jo ek business school mein discuss kiya gaya tha, samajh raha hu. Ek concept called as supply chain management. Suna kya word supply chain management? Kya hota hai, jab bhi ek business koi naye country mein jata hai, for example, Walmart ka US mein presence acha hai. Matlab, US mein unko kis se purchase karna hai, kisko bechna hai, kaise business run karna hai, bahut asaan hai unke liye. Now when you're going to a new country, it's going to be a new business altogether. Although you might be extremely experienced in that business, फिर भी आपके लिए नया business रहेगा. तो Walmart जब China के अंदर गया, उसने क्या किया? एक सिर्फ statistics देखना, 2012-2015. जो difference है वो क्या है? बताएगा आपको. बीच में consulting firm एक आया, consulting firm ने ये difference create किया है, जो आपको समझने का है. सबसे पहला चीज़ देखो, buying strategy. Walmart भी कोर मैन्युफैक्चरर नहीं है, मेन काम क्या है? डिपार्टमेंटल स्टोर रन करता है. तो कैन आई से बड़े बड़े जो मैन्युफैक्चरर्स उनसे प्रोडक्ट खरीदेगा. लुक एट द वर्ड, बाइंग स्ट्रेटजी क्या है? लोकलाइज्ड. 2012 के अंदर मतलब क्या करेगा? लोकल जितने भी मैन्युफैक्चरर्स है उनसे परचेस करेगा. तो कैन आई से मेरे पास बहुत सारे नंबर ऑफ सप्लायर्स रहेंगे. कितने नंबर ऑफ सप्लायर्स है देखो जरा, सिर्फ चाइना का बात कर रहे हैं. मतलब मेरे पास में 2658 सप्लायर्स है. नाउ द बिगेस्ट कंसर्न कम्स हियर. फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरा चाइना के अंदर 100 स्टोर है, 100 स्टोर में मैं 2600 सप्लायर से प्रोडक्ट प्रोक्योर कर रहे हैं. मतलब सोचो, मुझे 2600 डिफरेंट पार्टी से डील कर रहे हैं, उनके क्वालिटी को इंस्पेक्ट करना है, उनके परचेस ऑर्डर प्लेस करना है, उनसे रेगुलरली लॉजिस्टिक्स मैनेज करना है, इफ आई एम आउट ऑफ स्टॉक उनसे कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा. लुक एट द हैसल व्हाट आई हैव. एंड कैन आई से इस सबके लिए मेरा कितना कॉस्ट इनकर होता होगा, इस सबके लिए मेरा कितना कॉस्ट इनकर होता होगा. उन्होंने बोला बिजनेस का शुरुआत है 2012 के अंदर, अच्छा बात है, बट हम एज अ वॉलमार्ट ऐसे काम नहीं करते. हम यूएस में वेल एस्टैब्लिश्ड है, सेंट्रलाइज तरीका है. देखो, उन्होंने एक कंसल्टिंग फर्म को हायर किया. लुक एट द नंबर ऑफ सप्लायर्स दे रिड्यूस्ड टू, इट्स अ वेरी सिग्निफिकेंट नंबर, वेरी वेरी सिग्निफिकेंट नंबर. एंड डू नॉट फॉरगेट, ये उनका होम कंट्री नहीं है, ये अभी भी वो दूसरे कंट्री के अंदर बैठ के काम कर रहे हैं. मेरा बात समझ रहे हो क्या? इसका फायदा क्या होगा? डू यू थिंक इट्स इजी? आपने लिटरली एक 1500 सप्लायर को बना कर दिया होगा. 1500 सप्लायर को किस बेसिस पे मना किया होगा और इन 820 को ही क्यों पिक किया होगा? इसके लिए बैठ करके कंसल्टेंट ने तुम्हारे लिए बार्गेनिंग किया होगा इंडिविजुअल लेवल के ऊपर, कि तू मुझे 1000 प्रोडक्ट दे रहा ना, अब मेरे को 10000 लगेगा इस प्राइस के अंदर, इस क्वालिटी का. पहली बात तो तू 10000 दे सकता है क्या? दूसरा बात, सेम क्वालिटी का 10000 दे सकता है क्या? तीसरा बात, जब मुझे चाहिए तब प्रोवाइड कर सकता है क्या? इट्स नॉट अ इजी जॉब. कैन आई से आई नीड टू हैव अ राइट टीम ऑफ पीपल बिफोर आई डिजाइन माई प्रोसेसेस. मतलब प्रोक्योरमेंट प्रोसेस भी सोचो, सिर्फ चाइना के अंदर कितनी बार बदला होगा. आई एम ट्राइंग टू से आपके विजन और मिशन के साथ साथ में आपके प्रोसेसेस का डिजाइनिंग बदलते रहता है. ये एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है. लोग क्या बोलते हैं, परचेस करने में क्या है, वो सेम स्टेप हमको जो पढ़ाया था कॉस्टिंग में, वही रिक्वायरमेंट रहेगा, मटेरियल रिक्वेशन फॉर्म. समझो मेरे बात, हम फिर कोटेशन एनालिसिस लगा करके सप्लायर को ढूंढेंगे, उनसे कोटेशंस लेंगे, एनालाइज करने के बाद में आपने सुना होगा परचेज ऑर्डर बना के दे देंगे. वो आसान लगता है सुनने के लिए, जो एक बिजनेस रन करता है ना उसके लिए बहुत मुश्किल काम है. बिकॉज वहीं दैट इज द फर्स्ट स्टेप. इफ यू गो रॉन्ग देयर, आपका कॉस्ट बढ़ जाएगा परचेस का. परचेस कॉस्ट बढ़ गया, ऑपरेटिंग कॉस्ट ओवरऑल बढ़ जाएगा, फाइनल प्रोडक्ट का कॉस्ट बढ़ जाएगा. फाइनल प्रोडक्ट का कॉस्ट बढ़ेगा तो प्रॉफिट मार्जिन गिर जाएगा. प्रॉफिट मार्जिन गिरेगा, कॉम्पिटेटिव एडवांटेज खत्म हो जाएगा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? दे ऑल आर कनेक्टेड. जस्ट गिविंग यू सर्टेन इंस्टेंसेस कि सिर्फ कंसल्टिंग की दुनिया के अंदर इन छोटे छोटे एस्पेक्ट्स का बहुत ज्यादा वैल्यू है. हम उन्हीं चीजों को पढ़ने वाले हैं. अब प्रॉब्लम आपको बोलता हूं क्या होता है. नाउ सिंपल एग्जाम्पल, यस्टरडे ओनली आई वाज टॉकिंग टू अ फ्रेंड, यू नो अ वेरी फेमस बिजनेस स्कूल इन इंडिया, आईएसबी.
IISB एक बहुत फेमस बिजनेस स्कूल है इंडिया का, लाइक IIM अहमदाबाद, बैंगलोर, कैलकटा आपने सुना होगा. उसके अलावा जो आज की तारीख में सबसे फेमस बिजनेस स्कूल है वो IISB हैदराबाद एंड मोहाली, दो कैंपसेस हैं. सिर्फ एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, सिर्फ सुनना दो मिनट के लिए इफ यू वॉन्ट टू लिसन. IISB अभी उनका साल का जो बैच रहता है, इट स्टार्ट्स फ्रॉम 1st अप्रैल. लेट्स से अभी जो रिसेंट बैच है वो 2019 से शुरू हुआ होगा, इट विल एंड ऑन 31st मार्च 2020 अप्रॉक्सीमेटली. एंड अराउंड अक्टूबर नवंबर दिसंबर उनका रिक्रूटमेंट शुरू होता है. क्या शुरू होता है? रिक्रूटमेंट. इट्स अ 1 ईयर MBA. दे चार्ज यू 40 लाख रुपीज. 1 ईयर MBA प्रोग्राम विद, दे चार्ज यू 40 लाख रुपीज ओनली फॉर 12 मंथ्स. थिंक अबाउट दिस. 12 महीने में कितना सिखाएंगे? द मेन गेम इज रिक्रूटमेंट इफ यू आस्क मी. इंडिया का जितना भी बड़ा सबसे बड़ा कंसल्टिंग फर्म्स है, BCG, McKinsey, Bain & Company, Deloitte Consulting, सब इधर आएगा हायर करने के लिए. देर आर अप्रॉक्सिमेटली 800 स्टूडेंट्स इन वन ब्रांच. देर आर टू ब्रांचेस, दोनों मिला के अप्रॉक्सिमेटली 1500 का नंबर होता है हर साल. आई एम टॉकिंग अबाउट इंडिया का सबसे अच्छा एक्सपीरियंस्ड कॉर्पोरेट बिजनेस से बाहर निकल करके मास्टर्स करने वाला बच्चा 1500 का 1500 यहाँ रहता है. सारा फर्म्स यहाँ पे आता है एंड सब्जी मंडी से बार्गेनिंग होता है. कैसे? थिंक अबाउट दिस. मैं तीन फर्म से बात कर रहे हैं, Bain & Company, मैं से तीन का बात कर रहा हूं. आई एम टॉकिंग अबाउट थ्री बिग कंसल्टिंग फर्म्स सिंस वी आर डिस्कसिंग EIS राइट नाउ. ठीक है. एंड ऑन एन एवरेज एक IISB से निकलने वाले ग्रेजुएट को तीनों कंसल्टिंग फर्म ऑन एन एवरेज जो पे करती है, सबसे कम पे करता है McKinsey 30 लाख रुपए. दैट इज द स्टार्टिंग. सबसे कम McKinsey पे करता है. वाई McKinsey? बिकॉज McKinsey का ब्रांड वैल्यू सबसे ज्यादा है. McKinsey क्या बोलता है? तू मेरे साथ में आके काम करेगा, 4 साल के बाद जब मेरे से बाहर निकलेगा तेरा वैसे भी मार्केट वैल्यू ज्यादा रहेगा, तो जो तेरा मार्केट वैल्यू ज्यादा रहेगा उतना मैं तेरे को कम पैसा देगा. समझा? सबसे ज्यादा पे करता है Bain & Company बिकॉज नंबर 3 पे आता है. ठीक है. एंड द बार्गेनिंग एंड रेंज लाइक दिस. जस्ट इमेजिन अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, दो इंसान है. ठीक है. दिस गाय वर्क विद एयरटेल फॉर 5 ईयर्स, वर्क विद एयरटेल फॉर 5 ईयर्स एज अ प्रोडक्ट मैनेजर. अनदर चार्टर्ड अकाउंटेंट CFA, worked with PwC, EY, BNY Mellon, Bank of New York, 8 years. दो ऑप्शन है मेरे पास में. जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, इसको McKinsey ने हायर किया 30 लाख के लिए, इसको Bain & Company ने हायर किया 60 लाख के लिए. आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जाम्पल ऑफ लास्ट 1 मंथ एंड आई नो बोथ ऑफ देम रियली वेल. जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन. नाउ व्हेन यू थिंक अबाउट दिस, व्हेन लुक एट ऑप्शन नंबर 2, has more qualification, CFA, Chartered Financial Analyst. If you want to become investment banker, that is the degree people look for. There are 3 levels. It is really difficult. And people generally after becoming CA, start with their CFA. So he is a Chartered Accountant as well as a CFA. Internship with PricewaterhouseCoopers, he used to work along with me only. Then he went to EY Bombay office, worked in due diligence department for 2 years. Then he worked with BNY Mellon, that is Bank of New York, as a research analyst for another 2.5 years. So a good 7 to 8 years of experience from there went to IISB. The other guy in 5 years. You'll be shocked with the amount of money what they're making. Same people, same age almost if you ask me, but the difference. Can you tell me why? I was shocked by knowing the answer. It is so stupid. If you like, you know, after knowing this, you'll be like, does that world really works like that? There's something called as GPA. So when you work, like, जब कोई बिजनेस स्कूल में पढ़ते हो ना, आपका स्कोर आता है, GPA स्कोर होता है अपना. तुमको क्लास 10th के अंदर वो जो बोर्ड के बाद मिलता होगा ना 9%, वो आउट ऑफ 10 9 मिलता है, 9.5 GPA स्कोर मिलता है आपको. हाँ, तो वैसा टाइप का स्कोर आपको MBA स्कूल में भी मिलता है. इस बंदे का स्कोर था 3.9, इस बंदे का स्कोर था 3.7. नाउ बट दैट इज योर 7 मंथ स्कोर. वॉट अबाउट माई लास्ट 8 ईयर स्कोर? समझा गया मेरा बात? Now how it worked out, जो मिस्टर नंबर 2 है उसका सिर्फ शॉर्टलिस्टिंग McKinsey नहीं किया था, बाकी दोनों शॉर्टलिस्टिंग ही नहीं किया था. मतलब इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट नहीं किया था. क्यों नहीं किया था? उन्होंने एक फिल्टर लगाया, एनी वन विद द GPA स्कोर ऑफ 3.7 प्लस वही शॉर्टलिस्ट होगा. तो ये जो अपना 2 वाला आदमी है, ये 3.6 समथिंग था, उसका शॉर्टलिस्टिंग ही नहीं हुआ. उसका शॉर्टलिस्टिंग सिर्फ McKinsey ने किया, इंटरव्यू हुआ, फर्स्ट गो सिलेक्शन हो गया. जो पहला इंसान है उसका शॉर्टलिस्टिंग तीनों जगह पे हुआ, उसे तीनों जगह बार्गेनिंग किया. वो पहले गया McKinsey के पास में, उसने उसको 30 लाख ऑफर दिया. एंड इट्स इन देयर कॉलेज ओनली. एक ही कॉलेज में 3 अलग रूम होते हैं, जो एक McKinsey को अलॉटेड है. फिर BCG के अंदर गया इंटरव्यू देने के लिए, उसको 40 लाख रुपए ऑफर किया गया. फिर Bain & Company को दिया, और Bain & Company को मालूम था वो दोनों ज्यादा बेटर है,
और हमेशा जो हमारा बेस्ट पॉसिबल बंदा होता है वो छीन लेते हैं। तो बेनिन का मिनोत्र को मैं बाहर जाने नहीं दूंगा, अब तू बोलते रहो क्या चाहिए, मेरे को फर्क नहीं पड़ता बाहर दूसरा तेरे से बेटर है या नहीं है, पर मैं तेरे को बाहर जाने नहीं दूंगा। इफ यू रियली रियलाइज ऑप्शन टू कुड हैव बार्गेन्ड इवन बेटर, बट बार्गेन करने से पहले शॉर्टलिस्टिंग तो होना चाहिए था। तो आई एम ट्राइंग टू से समटाइम्स यू मिस आउट द बेसिक एस्पेक्ट ओनली, डू गेट माई पॉइंट? सेम चीज व्हेन यू स्टार्ट अ न्यू बिजनेस, मैं 1,000 स्टोर ओपन करेगा, 2,000 स्टोर ओपन करेगा, 11,000 स्टोर ओपन करेगा, अरे वो तो तब करेगा जब पैसा आएगा। पैसा आने के लिए स्ट्रॉन्ग बिजनेस मॉडल बनाना पड़ेगा, स्ट्रॉन्ग बिजनेस मॉडल बनाने के लिए तेरे बिजनेस प्रोसेसेस ब्रिलियंट होने चाहिए। सो यहां पर मे बी अ जीपीओ सिनेरियो यू विल बी लाइक, मैं क्वेश्चन किया यार, तुम 7 महीने के बेसिस के ऊपर डिसाइड नहीं कर सकते, दैट इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। बट देन दे आर लाइक, इवन इन अ बिजनेस स्कूल, द बेस्ट बिजनेस स्कूल इन इंडिया, दे लुक एट दैट, वो बोलता है तेरा 8 साल का एक्सपीरियंस सेकंड कंपोनेंट है, हमारा मेजर फैक्टर वो है, वो जीपीए स्कोर ही है। आई एम जस्ट ट्राइंग टू गिव यू अ पर्सपेक्टिव दैट दीज प्रोसेसेस यू विल फाइंड एवरीवेयर, चाहे वो बिजनेस स्कूल हो, चाहे वो एक बिजनेस हो, चाहे तुम कंसल्टेंट जैसे काम कर रहे हो, और चाहे तुम एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट किसी एंटिटी का ऑडिट कर रहे हो या टैक्स ऑडिट कर रहे हो, दे गोइंग टू बी पार्ट एंड पार्सल फॉर योर लाइफ। डू गेट माई पॉइंट? एक इंटरेस्टिंग लाइन था जो आपको पढ़ाना था, देन वी कैन गो बैक टू द टॉपिक। जस्ट वन लाइन, they took 8 years to start their first 10 stores. This wasn't because of the investment opportunity, but more because of his belief in the importance of, can you see a word? What is called as validating the business model? Proving to the world that this model will actually make money. For that, you need to prove to the world, this is my purchasing bargaining power. Mera cost ye rahega hamesha. Main kis tarike se us paise ko invest karega. Now, do you know why DMart is working really well? One important aspect for that is, DMart jitna paisa kamata hai na, wo kya karta hai pata hai kya? Apne har naye store ke liye land purchase karta hai. So DMart ka jitna 176 stores hai, wo pura land owned by DMart hai. So unke liye jo main cost hai ek departmental store ko run karne ka, rent wala cost, wo technically zero hai. Opportunity cost dekhoge to hai, but tum ek cheez notice bhi karo na, shareholder ka paisa liya, usse paisa kamaya, uska jo return aaya, usse naya land purchase kiya. Are you getting my point? So basically, I am playing the multiplier effect by creating bigger wealth for my shareholders. And shareholder ko bhi trustworthy. Koi attention nahi, kyun? Kyunki mera paisa land ke andar ja raha hai, jiska value aane wale aur 15 saal mein badhte jayega. Again, this same business model hai jo McDonald's ne follow kiya hai, Walmart ne follow kiya hai. Kuch naya nahi hai. It's basically implementing the same business model, but effectively. I'm trying to say, ye bahut 18 saal mein sirf 180 stores hai, jo bahut kam hota hai. 18 years में से 180 stores बहुत कम होता है, but मैं तुमको ये बोलता हूँ, in next 18 years it will go to 1800 stores, then it might go to 4000 stores 100% because India का population बहुत ज़्यादा है, तो number of stores और बढ़ते जाएगा 100%. इसका prominence सिर्फ गिने चुने 10-12 state में आज भी, पूरे across India तो presence है ही नहीं. and I'm trying to say, एक इंसान जब तक नहीं बढ़ता तब तक उसका business process के ऊपर comfort नहीं आता. थोड़ा बात समझ में आया क्या आपको? Let's proceed. आ जाओ notebooks के अंदर. पहला heading लिखा आपने कौन सा? Operational processes. लिखो आप नीचे. For example, purchase process. That is procurement to pay. Number two, sales process. That is order to cash. Sales process that is order to cash. नीचे लिखो नोट. Operational processes deals with core business activities. And helps in delivering value to the customers directly. मतलब बेसिकली ऑपरेशनल प्रोसेस ना मेरे बिजनेस का कोर प्रोसेस हो गया, जो डायरेक्टली एक कस्टमर को वैल्यू ऐड करके प्रोडक्ट डिलीवर करने में हेल्प करेगा. देखो एक सिंपल लाइन होता है, आप क्या चाहोगे हमेशा, इफ यू आर अ मैन्युफैक्चरर, सही रॉ मटेरियल प्रोक्योर करूंगा,
सही तरीके से उसको फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करूंगा, फाइनल प्रोडक्ट सही समय पे सही कस्टमर तक पहुंचाऊंगा। एंड अर्लियर ना इट वॉज ओनली अबाउट प्रोक्योरमेंट, ऑपरेशंस एंड डिलीवरी ऑफ फाइनल प्रोडक्ट। नाउ देयर इज समथिंग कॉल्ड एज आफ्टर सेल सर्विस, नाउ देयर इज समथिंग कॉल्ड एज आफ्टर सेल सर्विस, वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो प्रोडक्ट डिलीवर करने के बाद में टाइम टू टाइम आफ्टर सेल सर्विस भी उसको अच्छा मिलता रहेगा, वो भी मैं सब मर्ज कर दूंगा। ये मेरे सारे के सारे कोर बिजनेस प्रोसेस बन जाते हैं। बात समझ में आया क्या? पक्का। पॉइंट नंबर टू, नंबर टू सपोर्टिंग प्रोसेसेस, नंबर टू सपोर्टिंग प्रोसेसेस। नीचे लिखो, फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। अब ऑनेस्टली दिस इज समथिंग यू विल फील इन द कमिंग 5 years फॉर श्योर। अब जैसे भी कंपनी में काम करना शुरू करेंगे आपके दिमाग में क्वेश्चन जरूर आएगा, सबसे यूजलेस इंसान जो मेरी कंपनी में है वो HR है। ये तुमको पक्का फीलिंग आएगा, बोलता हूं मैं 100%। एंड सी माय परसेप्शन इज चेंजिंग नाउ दो, बट व्हेन आई स्टार्टेड वर्किंग 2008 आई यूज्ड टू बिलीव सबसे यूजलेस तो पक्का HR है। जब मेरे को उसका हेल्प चाहिए तो वो होता ही नहीं है, जब मैं उसको मेल करता है वो मुझे छुट्टी पे होता है या अपने डेस्क पे नहीं होता। आई यूज्ड टू ऑलवेज बिलीव दैट, बट देन नाउ विद टाइम आई स्टार्टेड रियलाइजिंग नहीं यार, HR इतना खराब भी नहीं होता है, उसका रेलेवेंस एक्चुअली बढ़ते जा रहे हैं। लुक एट द सर्टेन एस्पेक्ट्स, देखो एक HRM के अंदर कुछ एग्जांपल दिए हैं। लुक एट दीज वर्ड्स, व्हाट इज रिक्रूटमेंट एंड स्टाफिंग, बेसिकली प्रोक्योरिंग द राइट स्किल सेट, सही लोगों को लेकर के आना। अच्छा, कैन यू गिव मी एग्जांपल्स ऑफ रिक्रूटमेंट, किस तरीके से रिक्रूटमेंट होता है इंडिया में आज की तारीख के अंदर, डिफरेंट वेज ऑफ रिक्रूटमेंट इन इंडिया, इंटरव्यू नहीं नहीं आई एम टॉकिंग अबाउट थोड़ा ब्रॉडर वर्ड, टाइप्स ऑफ रिक्रूटमेंट। एक एग्जाम्पल देता हूं, कैंपस रिक्रूटमेंट, सुना है कैंपस रिक्रूटमेंट, जो मैंने अभी आपको ISB का एग्जाम्पल दिया वो क्या था, कैंपस रिक्रूटमेंट था। कैन यू गिव मी एनी अदर एग्जाम्पल और कैसे रिक्रूटमेंट होता है, एग्जामिनेशन, रेफरेंस बेस्ड रिक्रूटमेंट। नाउ व्हाट इज रेफरेंस बेस्ड रिक्रूटमेंट, फॉर एग्जाम्पल जो मेरे एग्जिस्टिंग एम्प्लॉइज है उनको ही मैं बोलता हूं हमें इन इन डिपार्टमेंट में और लोगों का जरूरत है। इफ यू नो एनी वन इन योर यू नो फ्रेंड सर्कल और रिलेटिव हु इज द राइट पर्सन फॉर दिस जॉब, आप उनका नाम रेफर करो, हम उनको इवैल्यूएट करेंगे और फिर हायर करेंगे। रेफरेंस बेस्ड रिक्रूटमेंट बहुत कॉमन तरीका है, बहुत सालों से चलते आ रहा है और हमेशा चलता रहेगा, बिकॉज हम हमेशा हमारे एम्प्लॉयज के ऊपर रिलाई कर सकते हैं। कि फॉर एग्जांपल मेरा मैनेजर है वो बोल रहा है नहीं यार ये 4 बंदा अच्छा है इनको हायर करना चाहिए, तो ऑब्वियसली इवैल्यूएट करने के बाद में सारे टिक्स अगर वो फुलफिल करता है तो मैं उसको हायर कर सकता है। वो रेफरेंस के बेसिस पे, आपने सुना होगा रेफरेंस चाहिए CV भेजने के लिए, वो रेफरेंस बेस्ड रिक्रूटमेंट कहलाता है। दूसरा होता है कैंपस रिक्रूटमेंट, समझ रहे हो मेरा बात, ये समझ में आपको, रिक्रूटमेंट के दो बेसिक तरीके। तीसरा तरीका जो शायद आप बिलीव नहीं करोगे, लिंक्डइन बेस्ड रिक्रूटमेंट। लिंक्डइन सुना है क्या आपने, लाइक सबसे यूजफुल सोशल मीडिया वेबसाइट अगर आप मुझे पूछोगे वो लिंक्डइन है, बाकी सब है बट सबसे यूजफुल लिंक्डइन है। आर यू देयर ऑन लिंक्डइन एनीवन, व्हेन यू क्लियर योर इंटरमीडिएट अपना एग्जाम लिखने के बाद में क्रिएट अ लिंक्डइन प्रोफाइल, यू विल बी लाइक सर कुछ है नहीं लिखने के लिए प्रोफाइल में, आई अंडरस्टैंड, बट क्रिएट, गिव इट सम टाइम, आने वाले टाइम में जो भी आपका लिंक्डइन इज बेसिकली योर CV, अ प्रोफेशनल CV, मतलब आपका प्रोफाइल ही आपका CV है बाय डिफॉल्ट। आप क्या करते हो, अपने सारे अचीवमेंट्स, एकेडमिक क्वालिफिकेशंस हो गए, आपने कहाँ कहाँ काम किया है, किस किस डिपार्टमेंट में काम किया है, आप किस किस स्किल सेट को होल्ड करते हैं। फॉर एग्जांपल लेट्स से इफ आई वर्क इन द स्टैट्यूटरी ऑडिट डिपार्टमेंट, मैं बोलेगा मेरे पास में ऑडिटिंग का स्किल सेट है, कंपनी लॉ रिलेटेड स्किल सेट है, टैक्सेशन रिलेटेड थोड़ा स्किल सेट है। मतलब आप अपने स्किल्स को डायरेक्टली लिस्ट कर सकते हो और एक प्रोफेशनल CV बना सकते हो। नाउ हाउ इट वर्क्स, जस्ट फॉर एग्जांपल HR में एक डेडिकेटेड 2-4 लोगों को हायर करते हैं, उनका काम क्या होता है, आप लिंक्डइन में लोगों को ढूंढते रहो, ऐसे लोग जो हमको जिस डिपार्टमेंट में लोग चाहिए उस डिपार्टमेंट में काम कर चुके हैं, सबसे इंपॉर्टेंट हमारे कॉम्पिटेटिव फर्म्स में काम करते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल इफ आई एम PwC आई एम लुकिंग फॉर समवन हु वर्क्स इन EY एंड KPMG, बिकॉज दो फायदे, नंबर वन मेथडोलॉजी का बेनिफिट ट्रांसफॉर्म होता है, नंबर टू उनका कुछ क्लाइंट मुझे आगे पोच करने में हेल्प मिलेगा। समझा गया मेरा बात, आज PwC का क्लाइंट एक्स है जिससे इस मिस्टर एक्स का अच्छा रिलेशनशिप हो सकता है, 5 साल के बाद में आज नहीं कभी ना कभी वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा उस क्लाइंट को मेरे पास लेके आने के लिए। डू यू गेट माय पॉइंट, लाइक फॉर एग्जांपल कंपनी लाइक रिलायंस, आपने सुना होगा रिलायंस का ऑडिटर कौन है, एनीवन हु इज ऑडिटर ऑफ रिलायंस इंडस्ट्रीज, रिलायंस इंडस्ट्रीज हु इज द ऑडिटर, अर्नस्ट एंड यंग EY इज द ऑडिटर। तो कैन आई से PwC जो बचे हुए फर्म्स वो हमेशा चाहेंगे ना कंपनी लाइक रिलायंस शुड बी इन आवर पोर्टफोलियो ऑल्सो,
डू गेट माई पॉइंट? तो आप हमेशा उन लोगों को पिक करने का ट्राई करोगे जो उन एंटिटीज के अंदर उन डिपार्टमेंट्स में काम करते हैं। तो हमारा एचआर काम होता है लिंक्डइन प्रोफाइल्स को रिव्यू करते रहना और जो आपको ठीक लगता है उनको अप्रोच करना। अब डायरेक्टली अप्रोच करते हैं कॉल करके, इट्स वेरी वेरी कॉमन। सो दैट इज वन न्यू वे विच इज पिकिंग अप। रादर आप जो अपना सीवी बनाते हैं वो बनाना बंद कर देंगे। यू विल बी शॉक्ड, 2008 व्हेन आई केम टू पुणे, मेरे को सीवी नहीं मालूम था, मैंने अपना बायोडेटा बनाया था टू गो फॉर इंटर्नशिप। डू गेट माई पॉइंट? ऑन दैट टाइम वी यूज द वर्ड बायोडेटा एंड टुडे आई एम एम्बैरेस्ड व्हेन आई यूज दिस वर्ड, बट आई एम ट्राइंग टू से नॉर्मली वी डिड नॉट इवन नो द प्रोफेशनल वर्ड सीवी एंड नेक्स्ट 10 ईयर्स नो वन विल प्रिपेयर सीवी। All of you will be expected to have your LinkedIn profile and you will be, you know, screened on the basis of your profile only because aapka sara actual achievements wahan par put across hona chahiye. Baat samajh mein aaya kya? Sirf ek word hai, iska relevance bhi bahut badal chuka hai for your reference. Can you see what goal setting? HR ke andar goal setting? Main kyun discuss kar raha hu? Kyunki aane wale ek chapter mein iske bare mein discuss karne wale hain. Goal setting, any guesses? Goal setting kiske liye? Company ke liye ya employee ke liye? What to expect from that new hired employee? It's exactly opposite. Employee ke goals kya hain? Tum kya soch raha hoga? Ek employee ko hire kiya, uske goals bhi hote honge. On paper likhna padta hai, kyunki aapka yearly appraisal hota hai. Kya hota hai aapka yearly appraisal? To aapko jab hire kiya jata hai, saal ke starting aapko bolna chahiye, main ek saal mein aapke saath kaam karte karte kya kya achieve karna chahega. Aur fir saal ke baad mein dekhte hain kya kya achieve kiya. I'll tell you what, goal setting, control C, control V. कुछ लोग Google से अपने goals निकालते हैं, समझ रहे हो? कुछ अपने colleague से goals को अपने goals बना लेते हैं, इधर से एक, इधर से एक, इधर से एक. Problem कब आता है? साल के end में जब appraisal होता है, आपके goals ये थे, achieve क्या हुआ? कुछ भी नहीं. तो अगले साल के goals बनाने से पहले you become little bit more careful. HR का काम होता है हर employee को उसके goals set करने में help करे, ताकि employee का एक अच्छा empowerment हो सकता है. I'm just giving you certain words. ये सब कुछ HR के अंदर आता है. Third word, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट. डू यू बिलीव तुम्हारा आर्टिकल शिप में ट्रेनिंग वेनिंग होगा? वो लगता है ऐसा? देयर आर टू थिंग्स, वन इज कॉल्ड एज ऑन द जॉब, सेकंड इज कॉल्ड एज ऑफ द जॉब. ऑन द जॉब इज जब आप काम कर रहे हो, गलतियां कर रहे हो, टपली मारेंगे, सिखाएंगे आपको, ऑन द जॉब ट्रेनिंग. ऑफ द जॉब इज बेसिकली आपको इंडेस आ गया, एंड लेट्स से यू नो इंडेस, नाम सुना तो होगा आर्टिस्ट, तुमको पढ़ाया नहीं है, बट इंडेस इज एप्लीकेबल, राइट? एंड देयर लॉट ऑफ कंपनीज जो अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को इंडेस के हिसाब से बनाता है. नाउ व्हेन यू जॉइन अ आर्टिकल शिप फर्म, तुमको तो इंडेस आता ही नहीं है, तुम क्या बोलेगा? सिलेबस में नहीं, कन्वीनियंट है. इट्स अ सिंपल आंसर, राइट? मेरे सिलेबस में था नहीं, मुझे आता नहीं है. तो प्रैक्टिसिंग सीएस थोड़ी बोलेगा इसको हायर कर लो, इसके सिलेबस में नहीं इसलिए इसको नहीं आता है. उसको सिखाना पड़ेगा. अगर वो तुझे हायर करना चाहता है ऐसे क्लाइंट के अंदर जहां पे इंडेस का एप्लीकेशन है, वरना व्हाट विल यू डू? यू विल बी लाइक यस इंडेस वन नाइस. यू नीड टू नो दैट कॉन्सेप्ट ऑल्सो. तो थोड़ा सा ऑफ द जॉब ट्रेनिंग भी होता है अच्छे फर्म्स के अंदर, 100% आपको ट्रेनिंग दिया जाता है. तो एचआर काम है ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट को भी एक इक्वली इंपॉर्टेंस देना. नेक्स्ट वन, कॉम्पनसेशन बेनिफिट्स, दैट्स टॉकिंग अबाउट योर सैलरी, योर इंक्रीमेंट, योर बोनस. नेक्स्ट वन, परफॉर्मेंस मैनेजमेंट. यू रिमेंबर आई वाज टॉकिंग अबाउट अ वर्ड अप्रेजल. वो अप्रेजल यहीं पे है कि आपका ईयरली अप्रेजल किया जाएगा. आर्टिकलशिप में भी अप्रेजल होता है. कुछ फर्म में आर्टिकलशिप में भी बोनस मिलता है, विच इज नॉट दिवाली बोनस, अ नॉर्मल अप्रेसल बोनस. इन इंडिया बोनस इज दिवाली. आई डोंट अंडरस्टैंड द लॉजिक. नेक्स्ट वन, कैन यू सी अ वर्ड करियर डेवलपमेंट? नाउ करियर डेवलपमेंट इज कनेक्टेड विद योर गोल सेटिंग. करियर डेवलपमेंट इज कनेक्टेड विद योर गोल सेटिंग. लाइक कल एक बच्चा आया था, दिस गाय इज इन सेकेंड ईयर ऑफ आर्टिकलशिप. तुम भी ऐसा इंक्विजिटिव रहोगे, आपका अभी गोल क्या है? आर्टिकलशिप अच्छा मिल जाना चाहिए. उसके बाद डेढ़ साल दो साल हो गया, नेक्स्ट क्या? Because you'll be like, I don't see myself working in the same firm for next 10 years. हर किसी को ये लगता है, समझ लो मेरे बात. तो तुम्हारा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा? सर सीए तो बन जाएगा, ये तो मेरे को लग रहा है, उसके बाद में क्या करने का मेरे को? I believe this is not only sufficient, I need to go for my masters, should I go for MS in finance, should I go for an MBA, like all these different questions. Ideally, HR का expectation है कि HR तुमसे बात सुने और तुम्हारे करियर डेवलपमेंट में हेल्प करें. बड़े कंपनीज में एक्चुअली में रेलेवेंट होता है. लाइक यू कैन मेक अ ट्रांजिशन विद इन द फर्म्स आल्सो. फॉर एग्जांपल डेलॉयट के अंदर अपने खुद के बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं. आप एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में ट्रांजिशन ले सकते हैं, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में ट्रांजिशन ले सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन सर्टन टर्म्स एंड कंडीशंस. लास्ट पॉइंट, कैन यू सी अ वर्ड लीडरशिप डेवलपमेंट? नाउ दिस इज समथिंग यू अंडरस्टैंड 5 years ऑन द लाइन. बेसिकली अगर आप मैनेजर बन रहे हो, सीनियर मैनेजर बन रहे हो, तो आपको कुछ स्पेशल ट्रेनिंग्स दिए जाएंगे कि हाउ टू डील विद पीपल विद टाइम टू टाइम. एचआर ये सब कुछ इंश्योर करता है सही इंसान को सही समय तक मिलना चाहिए. एक सिंपल सा एग्जाम्पल है कि एचआर कैन ऑल्सो बी सो डिटेल्ड इन नेचर. आपको ये कुछ याद नहीं करना है, सिर्फ एक एग्जाम्पल है रेफरेंस के लिए. अभी के लिए अंडर सपोर्टिंग प्रोसेस राइट डाउन नोट. अंडर सपोर्टिंग प्रोसेस राइट डाउन नोट. Supporting processes like HR
supporting processes like HR backs the core processes, backs the core processes. Hence, they do not provide value. They do not provide value to customers directly. They do not provide value to customers directly. But they definitely help in improving the overall efficiency. Definitely help in improving the overall efficiency. Improving the overall efficiency of the organization. Overall efficiency of the organization. Simple air. Hiring right person for right job at right time, overall company ka efficiency improve hone wala hai. So directly wo customer ko value add karke nahi provide karega, but indirectly wo definitely ek organization ko efficiency improve karne mein help karega. To mere liye core do process ho gaye. Kaun kaun sa? Pehla tha operational process, usko support karne wala supporting process. Do word clear hai kya? Pakka? Sure. Aage badhe. Chalo, let's come back to the introduction of this chapter once again. We'll come back to management processes because thoda uske liye monitoring kya hota hai, evaluation kya hota hai, samjhana padega. Abhi ke liye ye do process agar aapko samajh mein aaye, to let's come back to chapter number 1 ka starting part once again. Now, when I look at this chapter, automated business processes, matlab maine sir aapko kya bataya, vision and mission ke basis pe business processes ko change karte hain. What after that? Now there is a word called automation. Now, can anyone tell me what can be business process automation? Just an introduction. What is BPA? Anyone? Can you give me any example of automation around you? ये चीज़ अगर मैंने 10 साल पहले पूछी होती तो मुश्किल होना चाहिए था. आज बहुत आसान है. Any business process which is automated? Example: attendance. पहले कैसे होता था? Ramesh, Rahul, Suresh, samajh rahe mere baat. Now there is biometric. That is saying, third one, swipe card system ho sakta hai. There are n number of ways. I'm trying to say, koi bhi manual process ke andar, information technology ko add kar dena. Taki sirf manual intervention na rahe, it becomes from manual to semi-automated. It becomes manual to semi-automated. 100% automation yet to be achieved. 100% automation yet to be achieved, but yes, semi-automation we have reached. Another example, एक वर्ड है BPA और एक दूसरा वर्ड है BPE. BPA is business process automation. मतलब आपके बिजनेस का जो मैनुअल प्रोसेस है उसको ऑटोमेट कर दो. फॉर एग्जाम्पल परचेज ऑर्डर बनाने का प्रोसेस, फॉर एग्जाम्पल अटेंडेंस सिस्टम का प्रोसेस, फॉर एग्जाम्पल लीव के लिए अप्लाई करते हैं अपन, उसके प्रोसेस को भी ऑटोमेट. ऑटोमेशन कैन मीन एनीथिंग. अरे यार तुम्हारा जो रिसीट बनता है, पहले भी मैन्युअली रिसीट फॉर्म मरने के बाद हाथ से कोई भराता था, अब वो क्या करेगा, सिस्टम एंट्री करेगा, सिस्टम रिसीट बना के दे देगा. वो भी बीपीए. बीपीए कैन बी एनीथिंग, बट बीपीए का जो एक्सटेंशन होता है वो होता है बीपीई. व्हाट इज बीपीई? बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग, इफ यू आस्क मी. बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग, तो द वर्ड इज बिजनेस प्रोसेस इंजीनियरिंग, उसका एक्सटेंशन आता है बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग. लेट मी गिव यू एन एग्जाम्पल. ये बहुत पुराना एग्जाम्पल है, पहले भी कभी दिया होगा आपको. Ola Uber, to book a cab, there used to be 10 steps. Website पे जाना पड़ेगा उनके, login करना पड़ेगा, एक cab book करना पड़ेगा. आपने शायद उस जमाने में cab कभी use ही नहीं किया होगा. क्यों? आपको लगता था नीचे जाके ऑटो वाले से बात करना आसान है. समझ लो मेरा बात. एक तो इंटरनेट स्पीड बफरिंग, जियो इज देयर नाउ, इट्स अ डिफरेंट स्टोरी. आई एम टॉकिंग अबाउट 10 ईयर्स बैक. मतलब ओला के अंदर एक कैब बुक करने का प्रोसेस यूज टू बी 10 to 12 स्टेप्स ऑन एन एवरेज. एंड द प्रॉब्लम वाज, एक आदमी इसको वेबसाइट यूज करना आता है वही बुक कर सकता है. नाउ व्हाट इज री इंजीनियरिंग? अपने बिजनेस प्रोसेस को. आज की तारीख में मेरे पास 10 स्टेप्स हैं. कैब बुक करने वाला, कैब बुक करना यहां तक खत्म करने में 10 स्टेप्स अलग अलग. मैं बोल रहा हूं उनको डिसमेंटल कर दिया जाए, ब्रेक करके सिर्फ यूजफुल 2 या 3 स्टेप में काम खत्म होना चाहिए.
सिर्फ यूजफुल दो या तीन स्टेप में काम खत्म होना चाहिए. अगर आप वो कर सकते हो तो कैन आई से मैंने एग्जिस्टिंग बिजनेस प्रोसेस को री इंजीनियर कर दिया है, इस तरीके से बदल दिया है कि आपके लिए आसान हो गया यूज करना. लाइक एवरी एप्लीकेशन यू डाउनलोड एनी एप्लीकेशन, अगर वो आसान नहीं है यूज करना, सबसे पहले तुम क्या करेगा, डिलीट कर देगा. इफ इट्स नॉट इजी टू यूज, इफ यू डोंट लाइक द यूजर इंटरफेस, यू डिलीट इट डेफिनेटली, लाइक मेरे को नहीं यूज करने का ये. तो हर बिजनेस के लिए, चाहे ओएलएक्स हो गया, कार्स 24 सुना है रिसेंटली, व्हाई इज इट फेमस, तुम कार लेके जाएगा, वो एक्चुअली में एक घंटे में गाड़ी बेच करके पैसा दे करके आरसी ट्रांसफर करके तेरे को घर भेज देगा. एक जमाने में कार बेचना मतलब इट यूज टू बी अ प्रोसेस 100%. पहले पास लोग देखने के लिए आएंगे, डिस्कशन करेंगे, बार्गेनिंग करेंगे, फिर पैसा आधा कैश में देंगे, आधा अकाउंट के अंदर देंगे, फिर आरसी ट्रांसफर करने के लिए एजेंट को हायर करना पड़ेगा, उस एजेंट का कमीशन 50-50 होगा. यू गेटिंग माई पॉइंट? There used to be so many problems. I'm trying to say, आप इनको सॉल्व करो, थोड़ा सा ऑटोमेशन लेकर के आओ, दैट इज BPA या BPE या BPR, कुछ भी आप अप्लाई करो, बात समझ में आ रहा है आपको. आई एम ट्राइंग टू से यही हमारा नेक्स्ट स्टेप होने वाला. तो पहले पढ़ाया जाएगा बिजनेस प्रोसेस क्या है, फिर पढ़ाया जाएगा उसको ऑटोमेट कैसे कर सकते हो, दैट इज कॉल्ड एज बिजनेस प्रोसेस ऑटोमेशन. बात समझ में आया? चैप्टर वन में आपसे एक्सपेक्टेशन है ये दोनों पार्ट समझने के लिए. तीसरा चीज, दो बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं. हैव यू हर्ड ऑफ अ वर्ड कॉल्ड रिस्क एंड कंट्रोल? आई एम नॉट स्केयरिंग यू, बट हैव यू हर्ड ऑफ दीज टू वर्ड्स? रिस्क एक बिजनेस में क्या होता है और कंट्रोल एक बिजनेस में क्या होता है. EIS के अंदर आउट ऑफ 350 पेजेस एटलीस्ट 200 पेज रिस्क कंट्रोल है. एटलीस्ट 200 पेज सिर्फ रिस्क कंट्रोल है. हाँ, एग्जाम के अंदर सिर्फ क्वेश्चन इसके ऊपर 10 मार्क का आएगा हायर साइड के अंदर, बट द एंटायर सब्जेक्ट इज अबाउट रिस्क एंड कंट्रोल. दैट इज वाई ये ऑडिटिंग का एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है. That is why final में एक subject risk management, वो भी इससे connected है. There are so many subjects जो इससे connected है. ये दो words, risk and control. Have you heard of these two words? यार business में risk क्या होता है, control क्या होता है? थोड़ा एक introduction लेंगे इसके बारे में, तब हम फिर आगे बढ़ पाएंगे. Anyone, what is risk and what is control? दो words सुनेंगे आपने. एक business में risk क्या होता है? Define risk for a business. Loss. Risk for a business. प्रोबेबिलिटी और चांसेस ऑफ समथिंग गोइंग रॉन्ग. कितने रिस्क है बिजनेस में? फॉर एग्जाम्पल, परचेस किया, घटिया क्वालिटी परचेस कर लिया, परचेस किया ज्यादा क्वांटिटी परचेस कर लिया, परचेस किया कंजम्पशन ही नहीं हुआ, कंजम्पशन हुआ फाइनल प्रोडक्ट नहीं बिका, फाइनल प्रोडक्ट बिका डिफेक्टिव निकल गया. आई एम ट्राइंग टू से एक बिजनेस में एन नंबर ऑफ रिस्क होता है. रिस्क का मतलब होता है चांसेस ऑफ समथिंग गोइंग रॉन्ग. कंट्रोल का मतलब क्या है? उन चांसेस को रिड्यूस करना, उन चांसेस को रिड्यूस करना. लेट मी गिव यू अ वेरी वेरी बेसिक एग्जांपल, प्रेस्टीज पॉइंट लेवल शायद समझ में आएगा, फिर हम आगे जाएंगे. ठीक है, एक कोई भी एकेडमी के लिए यहां पर, लेट्स से फॉर एग्जांपल फॉर अ प्रोफेसर, रिस्क क्या है? बच्चा बैठा होगा, फीस नहीं पे किया होगा, सिंपल रिस्क. कंट्रोल क्या है? वहां एक बंदे को खड़ा कर दो, वो क्या करेगा? रिसीट चेक करेगा. अब उसको बोला तेरे को रिसीट चेक करने का है, सिर्फ इतना बोलने से कुछ नहीं होगा, हर बच्चे का रिसीट चेक करना है. फिर तीसरा चीज, रिसीट चेक करना है, रिसीट पेपर नहीं, रिसीट के अंदर क्या लिखा वो भी देख, कौन सा बैच है, कौन सा सब्जेक्ट है, समझ रहा है क्या मेरा बात? आई एम ट्राइंग टू से फॉर एवरी बिजनेस, रिस्क का मतलब चांसेस ऑफ समथिंग गोइंग रॉन्ग. उस चांसेस को रिड्यूस करने के लिए जो प्रोसेस आप लगाते हो वो क्या कहलाता है? कंट्रोल कहलाता है. क्या कहलाता है? कंट्रोल. नोटबुक्स लिखो, गिव अ हेडिंग, बेसिक डेफिनेशन ऑफ रिस्क एंड कंट्रोल. ये एकदम इंट्रोडक्शन है, ये समझ में आएगा तो आने वाले सारे चैप्टर, चैप्टर 1, 2, 3, 4, 5, हर चैप्टर में कंट्रोल एफ करना जाके रिस्क कंट्रोल मिलेगा, हर चैप्टर में बाय डिफॉल्ट. लुक एट द राइट डाउन बेसिक डेफिनेशन ऑफ रिस्क एंड कंट्रोल. रिस्क एंड कंट्रोल, रिस्क वर्ड के आगे लिखो डैश करके, चांसेस ऑफ समथिंग गोइंग रॉन्ग, chances of something going wrong. Now what is control? ये थोड़ा आपको समझना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा शांति से. देखो, can I say हर business के बहुत सारे objectives होते हैं, हर business के बहुत सारे objectives होते हैं, चाहे आप general objective बोलो या आप department specific objective बोलो. For example, general objective business आएगा प्रॉफिट अर्न करना, गोइंग कंसर्न में प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, थिंक अबाउट बेसिक ऑब्जेक्टिव्स. और जब मैं बात करूं एक डिपार्टमेंट में, लेट्स से परचेस डिपार्टमेंट में आ जाऊं, तो मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है?
सही क्वांटिटी परचेस करूंगा, सही प्राइस पे, सही क्वालिटी एंड सही समय पे अवेलेबल होना चाहिए. आई एम ट्राइंग टू से हर एरिया में कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव रहेंगे मेरे, समझ रहे हो मेरा बात, हर एरिया में कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव रहेंगे. सो कैन आई से बिजनेस ऑब्जेक्टिव इज एट द हार्ट ऑफ एवरी बिजनेस, इज एट द हार्ट ऑफ एवरी बिजनेस. सो व्हेन आई कीप इन माइंड बिजनेस ऑब्जेक्टिव, सिर्फ एक चीज देखो, कुछ भी ऐसा इवेंट जिसकी वजह से मेरा ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं होगा, कुछ भी ऐसा इवेंट जिसकी वजह से मेरा ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं होगा वो मेरे लिए रिस्क है. कुछ भी इवेंट जिसकी वजह से मेरा ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं होगा वो क्या कहलाएगा, मेरे लिए रिस्क. एंड इस रिस्क को रिड्यूस करने के लिए, इस रिस्क को रिड्यूस करने के लिए, सुनो मेरा बात ध्यान से, एक प्रोसेस डिजाइन करना पड़ेगा, एक प्रोसेस डिजाइन करना पड़ेगा, इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, मेंटेन करना पड़ेगा. रिस्क को रिड्यूस करने के लिए एक प्रोसेस डिजाइन करना पड़ेगा, इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, मेंटेन करना पड़ेगा. कौन करने वाला ये? बाय मैनेजमेंट और अदर एक्सपर्ट्स. या तो प्रोसेस मैनेजमेंट खुद लगाएगा या किसी को हायर करेगा डिजाइन करने के लिए. सिंपल चीज. रिस्क का मतलब है चांसेस ऑफ समथिंग गोइंग रॉन्ग, मतलब मेरे जो बिजनेस के ऑब्जेक्टिव्स हैं शायद वो अचीव नहीं हो पाएंगे. तो मेरे पास में एन कैटेगरी, बहुत सारा कैटेगरीज ऑफ रिस्क है. हर रिस्क के लिए मैं चाहूंगा एक प्रोसेस को बनाया जाए, डिजाइन किया जाए. सिर्फ डिजाइन करने से कुछ नहीं होगा. फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला इस अकेडमी में रिसीट चेकिंग होगा, बोलने से क्या होने वाला, रिसीट चेकिंग होना भी तो चाहिए ना यार. तो इंप्लीमेंटेशन के बंदों खड़ा किया, अच्छा उसको खराब भी कर दिया वहां पे, तो उससे भी क्या फायदा, उसने रेगुलरली चेक तो करना चाहिए, मैंने भी सुपरवाइज करना चाहिए. So I'm trying to say, सिर्फ और सिर्फ डिजाइन करने से कुछ नहीं होगा, एक प्रोसेस को डिजाइन करो, इंप्लीमेंट करो, मेंटेन करो. कौन डिजाइन करेगा? या तो टॉप लेवल मैनेजमेंट खुद से करेगा या किसी एक थर्ड पार्टी एक्सपर्ट का हेल्प लेगा. ऐसा क्यों कर रहा हूं मैं? Why am I doing all this? To reduce the impact of concerned risk. To reduce the impact of concerned risk. Or ensure that the business objectives are achieved. दोनों बातें सेम है. या तो मैं चाहता हूं बिजनेस ऑब्जेक्टिव अचीव हो, अरे वो अचीव नहीं होंगे, इसमें प्रॉब्लम था ही क्या, रिस्क तो था. तो कहना है इसे, या तो मैं रिस्क का इंपैक्ट रिड्यूस कर दूं या ये इंश्योर कर लूं आप अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर पाओगे. इसके लिए जो प्रोसेस को बनाया जा रहा है वो प्रोसेस क्या कहलाता है? कंट्रोल कहलाता है. क्या कहलाता है? कंट्रोल. नीचे लिखो डेफिनेशन नंबर टू, इंटरनल कंट्रोल. डेफिनेशन नंबर टू, इंटरनल कंट्रोल. इट इज अ प्रोसेस, इट इज अ प्रोसेस और सेट ऑफ एक्टिविटीज, इट इज अ प्रोसेस और सेट ऑफ एक्टिविटीज, इट इज अ प्रोसेस और सेट ऑफ एक्टिविटीज डिजाइंड, designed, implemented and maintained. Set of activities designed, implemented and maintained by top level management, by top level management or top level management or other personnel, टॉप लेवल मैनेजमेंट और अदर पर्सनल टू रिड्यूस और मिटिगेट, टू रिड्यूस और मिटिगेट द इंपैक्ट ऑफ, टू रिड्यूस और मिटिगेट द इंपैक्ट ऑफ कंसर्न्ड रिस्क, टू रिड्यूस और मिटिगेट द इंपैक्ट ऑफ कंसर्न्ड रिस्क. In other words, to provide reasonable assurance, in other words, to provide reasonable assurance that the business objectives will be achieved. Reasonable assurance that the business objectives will be achieved. बहुत भारी डेफिनेशन है,
literally it's going to get repeated at least 5 times in EIS and auditing again and again. Rather, अच्छा टर्म है, सिर्फ आपको बेसिक बताना था कि रिस्क क्या होता है और कंट्रोल क्या होता है. कैन आई से एक वर्ड के अंदर, जहां जहां रिस्क है वहां वहां कंट्रोल होना चाहिए. जहां जहां रिस्क है वहां वहां कंट्रोल होना चाहिए. समझ रहे हो मेरा बात? तो रिस्क का मतलब क्या था? शायद कुछ गलतियां होगी जिसकी वजह से आपका बिजनेस को ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हो पाएंगे. कंट्रोल क्या? एक प्रोसेस है जो कौन बना रहा है? मैनेजमेंट बना रहा है, या किसी को हायर करके वो प्रोसेस को बनाएगा, मतलब डिजाइन करवाएगा, इंप्लीमेंट करवाएगा, मेंटेन करवाएगा. क्यों कर रहा है वो ये सब? उस रिस्क के इंपैक्ट को रिड्यूस करने के लिए, या फिर ऐसा बोल सकते हैं ये इंश्योर करने के लिए कि हम हमारे बिजनेस के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर पाए, इसमें कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए. डोंट वरी, एक वर्ड है रीजनेबल अश्योरेंस, वो आपको पढ़ाएंगे आने वाले टाइम के अंदर. अभी सिर्फ एक ओवरव्यू था रिस्क क्या और कंट्रोल क्या होता है. आई एम नॉट गोना स्केयर यू, बट जस्ट लुक एट दिस. इन दिस मॉड्यूल रिस्क कंट्रोल के ऊपर इतना ज्यादा कंटेंट है ना, सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए. हर एक एरिया के अंदर, लाइक फॉर एग्जाम्पल, कैन यू सी ऑर्डर टू कैश, सेल्स प्रोसेस, उसमें रिस्क क्या है, कंट्रोल क्या है, इन्वेंट्री, रिस्क क्या है, कंट्रोल क्या है. इट्स गोइंग टू बी एवरीवेयर. एंड आई टेल यू द प्रॉब्लम इज, इफ यू डोंट अंडरस्टैंड दीज टू वर्ड्स, you cannot understand them, and if you cannot understand, you will just sit and cram. And I tell you, the problem is you won't understand the question only, because aapko andar ka sab yaad hai, theek hai, question to samajh mein aana chahiye. If you don't understand that, this is all irrelevant, this is all useless. So I'm just trying to say you need to spend some time to get a grip over the understanding part first. Dheere dheere wo samajh mein aayega aur aap aage badhna shuru karenge. Now apna approach kya rahega, agle 10 minute shanti se sunna ek bar ke liye. पांच चैप्टर है. फर्स्ट चैप्टर हमने सिर्फ देखा कि बिजनेस प्रोसेस रिलेटेड है. सेकंड चैप्टर क्या है? हैव यू हर्ड द वर्ड ईआरपी? सुना आपने एसएपी, टैली, सुना है क्या आपने? उसका पूरा बेसिक्स है कि एक्चुअली में एक ईआरपी बनता कैसा है, मतलब फाइनेंशियल एंड अकाउंटिंग सिस्टम किस तरीके से काम करता है. यहां कुछ तो बेसिक बेसिक भी है, और डेबिट क्रेडिट एंट्री भी दिखाएगा आपको, समझ, क्योंकि वो आपके लिए एसएपी बना रहे. अभी तक हम सोचते थे एसएपी यूज करने के बारे में. इस चैप्टर में सोचना पड़ेगा इफ यू वॉन्ट टू क्रिएट अ ईआरपी आपको क्या क्या पता होना चाहिए. मास्टर डेटा क्या होता है, नॉन मास्टर डेटा क्या होता है, मतलब इट्स योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ अकाउंटिंग एंड यू कैन से फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स. आपके फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स का अंडरस्टैंडिंग कैसा है, वो आपका चैप्टर नंबर 2 में आने वाला है. चैप्टर नंबर 1 इज ऑल अबाउट बिजनेस प्रोसेसेस. नंबर 2 इज बेसिकली ईआरपी चैप्टर, जहां पर आपको फाइनेंशियल एंड अकाउंटिंग एस्पेक्ट्स को देखना पड़ेगा. और हम एक एक्चुअली एग्जांपल लेंगे कि नॉर्मली अपना क्विक बुक्स होता है या एसएपी होता है, सुना है आपने टैली, क्विक बुक्स, एसएपी, तो एक आधा पूरा एक सिस्टम ओपन करके देखेंगे कि मास्टर्स क्या होते हैं, कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, ट्रांजैक्शन क्या होता है, किस तरीके से काम करता है. ऑनेस्टली अगर समझेगा तो वो भी समझेगा कि वो किस तरीके से क्रिएट किया होगा, और वो क्रिएशन समझ में आया तो उसमें एंट्री पास करना बहुत आसान होता है ऑनेस्टली. और आपको एंट्री बहुत बचपन से सिखाया गया, क्लास 11 से. चैप्टर नंबर 4 द मोस्ट डिफिकल्ट चैप्टर, लुक एट द नेम. मेजोरिटी लोग इस चैप्टर से शुरुआत करते हैं. Now this chapter is like approximately 80-90 pages. इसमें से 50 पेज तो यूजलेस हैं. लेट मी गिव यू एन एग्जाम्पल, हाउ टेक्नोलॉजी हैज एंटर्ड एवरी एस्पेक्ट ऑफ ह्यूमन लाइफ. प्लीज रीड द फर्स्ट पॉइंट. Are you getting my point? Now, I can start with this chapter, but you'll be like, मैं इधर आएगा क्यों? तो समझ रहे मेरे बात. मैं तुमको लिख के, majority लोग will start with this because बच्चों को अच्छा लगेगा, feel good factor है. But this is not what we are getting into. Honestly, like think about, we're talking about Walmart China, we're talking about DMart, and then we're talking about alarm clock in the morning. Like very very close. Are you getting my point? The world is different and you need to experience it differently. Don't try to follow this path. यहाँ पर digital payment क्या होता है, Paytm का इस्तेमाल कैसे होता है, समझ लो मेरा बात आप, SMS क्या होता है, वो अपना net banking, UPI based payment, ठीक है, relevant है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ यार, तू समझ रहा, पर मैं 6 दिन इस पर invest नहीं करने वाला कि मैं तेरे को बताएगा Paytm से कैसे transfer होता है. नहीं यार, इतना खुद करने का honestly वो practical knowledge नहीं होता है,
समझ रहे हो मेरा बात ऑनेस्टली। तो इस चैप्टर के अंदर कुछ 30-40 पेजेस बिल्कुल बेसिक है, बिल्कुल बेसिक है, बट एग्जाम के हिसाब से स्कोरिंग है काफी। डोंट फॉरगेट क्वेश्चन एक ही आएगा, क्योंकि टोटल सब्जेक्ट का वेटेज कितना है 50 मार्क, चैप्टर कितने हैं 5, पर चैप्टर कितना हुआ 10 मार्क, और ये आईसीए ने डिफाइन किया है, समझ रहे हो मेरा बात। उसमें से 15 मार्क का क्या आएगा एमसीक्यू, वो तो याद करने का नहीं, दिमाग लगाने का, थैंकफुली, समझ रहे हो। बचा 35 मार्क, मतलब प्रैक्टिकली एक चैप्टर से मैक्सिमम एक ही क्वेश्चन आने वाला है 5-6 मार्क का, या 3 मार्क और 2 मार्क में स्प्लिट कर देगा ऐसा। यू गेटिंग माई पॉइंट? सो द सिलेबस इज ह्यूमंगस, देख कर डर लगेगा यार इतने सारे पेजेस पढ़ने का अल्टीमेटली आने वाला है। अगर समझेगा तो टेंशन नहीं आएगा, मैं तेरे को नवंबर 19 का पेपर निकाल के दिखाएगा, डोंट वरी, रादर द अप्रोच इज गोइंग टू बी सिंपल। चैप्टर खत्म होगा, उस चैप्टर रिलेटेड मे 18, नवंबर 18, मे 19, नवंबर 19 जो भी क्वेश्चन आए डिस्कस कर लेंगे, यू विल रियलाइज आंसर क्या है, सजेस्टेड आंसर भी रहेंगे सामने, तुम देखने के बाद बोलेगा मतलब ठीक है कुछ है नहीं। अकॉर्डिंग टू मी दिस इज द सिंपलेस्ट सब्जेक्ट टू पास फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू EISSM, ऑनेस्टली स्पीकिंग द सिंपलेस्ट, इफ यू हैव सर्टेन लॉजिकल रीजनिंग थोड़ा बहुत, समझ रहे हो। इस चैप्टर में अच्छा बात क्या है, देयर आर 2-3 वेरी गुड एस्पेक्ट्स। फॉर एग्जाम्पल, हैव यू हर्ड ऑफ अ वर्ड कॉल्ड क्लाउड कंप्यूटिंग, कुछ अच्छे टर्मिनोलॉजीज है। अब ना ऑनेस्टली बता रहा हूँ, इन्होंने ना क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है एंड टाइप्स ऑफ क्लाउड कंप्यूटिंग लिख दिया है, उनके बारे में डिटेल नहीं है, सिर्फ हेडिंग्स है, समझ रहे हो मेरा बात। वो याद हो जाएगा, दैट इज फाइन। मैं चाहता हूं, व्हेन यू लुक एट क्लाउड कंप्यूटिंग, कैन यू गिव मी अ कंपनीज नेम जो बहुत फेमस है दुनिया में फॉर क्लाउड कंप्यूटिंग? माइक्रोसॉफ्ट, और माइक्रोसॉफ्ट वो अमेज़न अज़्योर है, माइक्रोसॉफ्ट अज़्योर, देन विंडोज, सॉरी अमेज़न के लिए, और तीसरा जो सबसे फेमस है वो सेल्स फोर्स है, एक कंपनी है सेल्स फोर्स, SALES FORCE, सेल्स फोर्स रादर, दे आर फेमस फॉर बाइंग अ प्रॉपर्टी, उन्होंने एक बिल्डिंग खरीदा था US का, एक सबसे एक्सपेंसिव स्ट्रीट है सैन फ्रांसिस्को का मार्केट स्ट्रीट, उस स्ट्रीट पर सबसे बड़ा जो बिल्डिंग उन्होंने परचेस किया था उस टावर का नाम रख दिया सेल्स फोर्स टावर। जब आप उस स्टेट में एंटर करते हैं आपको दूर से वो टावर दिखेगा, डू यू गेट माय पॉइंट? तो सेल्स फोर्स 1980s से क्लाउड कंप्यूटिंग में काम करता है एंड दे आर वेरी वेरी फेमस फॉर दिस। ऑब्वियसली गूगल इज देयर, विंडोज इज देयर, अमेजॉन इज देयर, एवरीवन इज, AWS करके एग्जिस्ट करता है, अमेजॉन वेब सर्विसेज, सो ऑल ऑफ देम आर देयर। आई एम ट्राइंग टू से हमको वो डिस्कस करना चाहिए यार, क्लाउड कंप्यूटिंग का डेफिनेशन पढ़ लेंगे, 5 जो टाइप्स है पढ़ लेंगे यार, दैट इज फाइन। द फोकस शुड बी 10 स्टेप्स अहेड ऑफ दिस। दूसरा एक वर्ड है वर्चुअलाइजेशन, सुना क्या वर्ड वर्चुअलाइजेशन? एक सिंपल सा एग्जांपल बोलता हूं, कौन से भी देर खत्म हो जाएगा आपको समझ में आएगा, उसके ऊपर 4 पेज लिखे हैं बस। वर्चुअलाइजेशन का मतलब क्या है? व्हेन यू हैव, लेट्स से आपने एक मशीन परचेस किया, आपने मैकबुक परचेस किया या कोई भी लिनोवो का लैपटॉप परचेस किया, नॉर्मली हम एक लैपटॉप में एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं, आप विंडोज यूज करते हैं या लेट्स से iOS यूज करते हैं, समझ लो। मैं चाहता हूं मल्टीपल ऑपरेटिंग सिस्टम्स यूज करना ऑन द सेम डिवाइस, पैरेलल डेस्कटॉप बोल सकते हो आप, या मैं चाहता हूं एक सिंगल, मतलब हार्डवेयर एक ही है, इसमें 2 OS चलना चाहिए, या मैं बोलता हूं 2 से ज्यादा OS चलना चाहिए, ऑपरेटिंग सिस्टम चलना चाहिए। तो वर्चुअलाइजेशन क्या है? एक आर्टिफिशियल लेयर है, वो आपके हार्ड ड्राइव को 5 पार्ट में डिवाइड कर देगा। वो क्या बोलेगा? आपका हार्ड ड्राइव अभी तक केपेबल था एक सिंगल OS को रन करने के लिए, अब मैं इसको 5 पार्ट में डिवाइड कर देगा और मैं बोलेगा हर अलग अलग लेयर पे अलग अलग OS चलना चाहिए। मैं एक पे लिनक्स यूज करेगा, एक पे विंडोज यूज करेगा, एक पे iOS यूज करेगा। आई एम ट्राइंग टू से मैं अपने एक सिंगल डिवाइस का यूजेबिलिटी या जो कैपेबिलिटी वो बढ़ा देगा सिग्निफिकेंटली। ये डेफिनेशन लिखा हुआ है। नाउ क्वेश्चन इज, ये कौन सा कंपनी करता है? एक कंपनी है VMware करके, जो दुनिया का सबसे बड़ा कंपनी है टू क्रिएट वर्चुअलाइजेशन। VMware, that is the company's name. Again, US, California, that is the place. VMware करके बहुत famous company है. Bangalore में उनका बहुत बड़ा office है India के अंदर, VMware. Dell पता है? Dell का company है. Dell Technologies ने अपना एक subsidiary company बनाया VMware, जो दुनिया के अंदर सबसे बड़ा virtualization का lead है. Shocking, एक interesting venture हुआ था. चितले बंधु मालूम है? चितले milk बेचता है ना? उन्होंने virtualization use करने का try किया on cows. टू मेजर द प्रोडक्टिविटी, मतलब वेन चितले वॉज एंटरिंग इन टू, लाइक फॉर एग्जाम्पल आपको मालूम है चितले आपको ऑनलाइन घर पे मिल्क डिलीवर करता है आजकल, हम यूज नहीं करते पर करता है, समझ रहे हो मेरा बात। उनका प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, तो वो चाहता है हमारा जो डिमांड है हमको मालूम है, अब हमारे पास जो नंबर ऑफ काउज है, प्रोडक्टिविटी मेजर करने के लिए उन्होंने वर्चुअलाइजेशन का छोटा सा डिवाइस है वो काउज के ऊपर रखना शुरू किया, जस्ट टू इवैल्यूएट इसका डे टू डे एक्टिविटी को मॉनिटर किया जाए, टू सी कि मेरे पास जो अवेलेबल काउज है उनका प्रोडक्टिविटी कितना रहेगा, उससे मैं मेरी डिमांड को फुलफिल कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, समझा गया मेरे बात? बट ये नहीं है हमारे बुक में,
आई एम जस्ट ट्राइंग टू से उस चीज को पढ़ना, उसके बारे में हम समरी बना लेंगे, लिख लेंगे यार, दैट इज फाइन. एग्जाम में क्या आएगा वो समझ जाएगा. थोड़ा दो कदम आगे जाने का ट्राई करना, सही में वो कुछ कॉन्सेप्ट्स ना अच्छा सोच करके इंक्लूड किए गए, दे नॉट जस्ट इंक्लूडेड फॉर द सेक ऑफ इंक्लूडिंग. इस चैप्टर में क्लाउड कंप्यूटिंग आएगा जो अच्छा है, वर्चुअलाइजेशन आएगा जो बहुत अच्छा है. इफ यू आर रियली इंटरेस्टेड, हम VMware के अगर प्रोडक्ट यूज करके आपको बता सकते हैं कि किस तरीके से वो काम करता है. VMware कंपनी के बारे में पढ़ने में मजा आ जाएगा आपको, इतना बड़ा कंपनी है यार. एंड आई टेल यू ऑनेस्टली, आई हैव लॉट ऑफ फ्रेंड्स हु वर्क इन कंसल्टिंग. आई वॉज रियली अमेज्ड टू नो वो कंसल्टिंग फर्म्स इन कंपनीज के लिए किस तरीके से काम करती है. लाइक दीज कंसल्टिंग फर्म्स, दे कंसल्ट दीज कंपनीज. आई एम टॉकिंग इन US, डू यू गेट माई पॉइंट? आई वॉज रियली अमेज्ड एंड द नंबर्स आर एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली बिग. लाइक सही में अगर आपको ग्लोबल परस्पेक्टिव का इंटरेस्ट है तो ही हमको मजा आएगा, वरना तो यार वर्चुअलाइजेशन का डेफिनेशन है वो हम लिखेंगे, चार पार्ट बनाएंगे, याद करते रहेंगे. समझा क्या मेरा बात? दैट इज गोइंग टू बी देयर. चैप्टर 4 इस तरीके से खत्म होगा. चैप्टर 5 अगेन एक नई दुनिया है, कोर बैंकिंग सॉल्यूशन. सुना क्या वर्ड कोर बैंकिंग सॉल्यूशन? अब यहां सबसे पहला वो इस चैप्टर से पता क्या आया था? फंक्शंस ऑफ RBI आया था. एग्जाम क्वेश्चन, झूठ बोल रहा ना, रुक जाओ, नहीं तो मानता नहीं. ये मेन नवंबर 19 का क्वेश्चन पेपर है. दूसरा क्वेश्चन पढ़ो, क्वेश्चन नंबर 2 पढ़ो. चार, BPA मतलब कोई भी प्रोसेस को ऑटोमेट किया. पहला क्या रिस्क है? मेरा जो इन्फॉर्मेशन हो सही आदमी तक जाना चाहिए, कॉन्फिडेंशियलिटी. एंड ये ना ऐसा इनहेरेंट रिस्क करके लिखा हुआ नहीं है मॉड्यूल में, मॉड्यूल में लिखे हैं उल्टे तरीके से क्वेश्चन. अब तुमको समझ में अगर क्वेश्चन नहीं आया तो कितना तकलीफ हो सकता है बता रहा हूं. सिर्फ एक एग्जाम्पल, इधर आओ, ये मॉड्यूल बिजनेस प्रोसेस ऑटोमेशन में जाते हैं. हमारा BPA यहां से शुरू होने वाला है, ऑटोमेटेड बिजनेस प्रोसेस. देख रहे हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ BPA, ये एक्चुअली आंसर है. पर उसने क्या पूछा? इनहेरेंट रिस्क इन BPA. रीड द फर्स्ट लाइन. अगर BPA सब इंश्योर करेगा तो ही सक्सेसफुली काम करेगा. और सोचो रिस्क वर्ड को रिलेट करना पड़ता है हमेशा ऑब्जेक्टिव से. ऑब्जेक्टिव्स अचीव नहीं होंगे वही रिस्क होती है. समझ रहे हो क्या मेरा बात? तो क्या अचीव नहीं हो सकता है वही रिस्क लिखनी पड़ेगी मेरे को यहाँ पे. थोड़ा सा दिमाग, वरना तुम क्या सोचेगा? रिस्क वाला आइडिया याद नहीं आ रहा मेरे को क्योंकि कोई है ही नहीं मॉड्यूल में. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? सी एग्जाम, ट्रस्ट मी व्हेन आई से दिस, इट्स एक्चुअली वेरी इजी. एनी नॉर्मल ह्यूमन बींग हु हैज लिटिल बिट ऑफ अंडरस्टैंडिंग कैन डू दिस विदाउट एनी प्रॉब्लम. डू यू गेट माई पॉइंट? वो 5 मार्क था, 15 मार्क के MCQ के अलावा. जो 5 मार्क कंपल्सरी क्वेश्चन था वो कंपल्सरी क्वेश्चन था. डू यू गेट माई पॉइंट? तो चैप्टर नंबर 5 कोर बैंकिंग सॉल्यूशन, वहां पर पहले डिस्कशन किया जाएगा कि बैंकिंग कंपनी होती क्या है, मतलब एक बैंक के कोर फंक्शंस क्या है. मतलब जो उन्होंने आइडियली तुमको एडवांस अकाउंट्स में चैप्टर है ना बैंकिंग के ऊपर, एडवांस अकाउंट्स का चैप्टर तुम्हारा बैंकिंग के ऊपर, जहां तुमको बैंकिंग कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना सिखाया जाएगा, वहां डिस्कशन करेगा कि एक बैंक क्या करता है, बैंक के ब्रांचेस कैसे होते हैं, पूरे बैंक का फंक्शनिंग क्या है, फिर RBI क्या करता है, फिर बताएगा बैंक के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए जो हमारे नॉर्मल कंपनीज में ERP होता है ना, ऐसा बैंक में कोर बैंकिंग सॉल्यूशन होता है. फिर वो बताएगा इंटरनेट बैंकिंग क्या होता है, मोबाइल बैंकिंग क्या होता है. समझो मेरे बात? फिर मोबाइल बैंकिंग में, इंटरनेट बैंकिंग में रिस्क क्या है, उसके लिए क्या कंट्रोल लगाना चाहिए. आई एम ट्राइंग टू से एकदम बेसिक लेवल पे जो कोर बैंकिंग सॉल्यूशन है वो है ही नहीं. कोर बैंकिंग सॉल्यूशन का सिर्फ कॉन्सेप्ट है बस. जो डिटेल में CBS के ऊपर 50 पेज होने चाहिए ना वो एग्जिस्ट नहीं करते हैं. तो मतलब वापस बेसिक खेलते रहने का है. क्योंकि क्या हुआ ना, एक बात सुनो, उन्होंने बोला इस सब्जेक्ट में 5 अलग कैटेगरी चैप्टर. चैप्टर मैक्सिमम कितने पेज का? 70-80 पेज का. 70-80 पेज में इंट्रोडक्शन ही 30 पेज का होता है, बिकॉज यू डोंट नो एनीथिंग अबाउट दैट इंडस्ट्री. तो इंट्रोडक्शन में आधा चैप्टर खत्म हो गया. तो बिफोर आई गेट इन एक्सट्रीम डिटेल ऑफ कोर बैंकिंग सॉल्यूशन द चैप्टर गेट्स ओवर. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? एंड एग्जाम में क्वेश्चन सब कुछ मॉड्यूल से ही आएगा, कुछ भी बाहर से नहीं है, एक भी क्वेश्चन नहीं, क्योंकि वही पूछते हैं बार बार, बस अलग अलग तरीके से. डू यू गेट माई पॉइंट? देन कम्स चैप्टर नंबर 3. लुक एट द नेम ऑफ दिस चैप्टर, ये मेरा फेवरेट है. दिस इज वेयर लिटिल बिट रेलेवेंस ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी विल कम. इंफॉर्मेशन सिस्टम एंड इट्स कॉम्पोनेंट्स. हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, CPU क्या होता है, RAM क्या होता है, ROM क्या होता है, सुने क्या?
समझो मेरा बात, ये सब पढ़ाया जाएगा आपको। उसके बाद में फाइनली लास्ट 50 पेजेस आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंट्रोल्स। मैं बोलता हूँ रिस्क कंट्रोल, इतने कैटेगरी के कंट्रोल है और ऑनेस्टली मुझे पूछोगे ना वो सब रेलेवेंट है, बट प्रॉब्लम इज जितना आप अपनी जिंदगी को अगले 3 साल में देख रहे हो वहां इरेलेवेंट है। जब तुमको रेलेवेंट समझ में आएगा तब तक तुम कंट्रोल को भूल जाएगा। लाइक सिंपल एग्जांपल बोलता हूं, ये प्योरली ऑडिट पर्सपेक्टिव से बनाया गया है। इफ यू आर अ चार्टर्ड अकाउंटेंट एंड यू आर वर्किंग इन द ऑडिटिंग फर्म, आप किसी कंपनी को ऑडिट करने के लिए जा रहे हो, आज की तारीख में एक सिंपल से एग्जांपल बोलता हूं, सिंपल से एग्जांपल सिर्फ 1 मिनट के लिए। इफ यू आर द ऑडिटर फॉर ओला या उबर इन इंडिया, लेट्स से ओला, तुम उसका ऑडिटर है। ऑडिटर क्या करता है? एग्जामिनेशन करता है। ऑडिटर क्या करता है? एग्जाम। दिस चैप्टर इज अबाउट ऑडिटिंग ऑफ कंट्रोल्स, ठीक है। ऑडिटर क्या करता है? चेक करता है, एग्जामिनेशन करता है। तुमको ओला का रेवेन्यू चेक करना है। कैसे चेक करोगे रेवेन्यू? रेवेन्यू मालूम है ना क्या होता है? ओला का रेवेन्यू चेक करना है, कैसे चेक करोगे? हाउ विल चेक रेवेन्यू ऑफ ओला? ओला क्या करता है मालूम है? रेवेन्यू क्या होता है मालूम है? चेक करने का, सिंपल। ओला का सारा रेवेन्यू कैब सर्विस जो प्रोवाइड करते हैं उसके थ्रू आता होगा। आइडियली हर राइड के बाद में एक फेयर कैलकुलेट होता है, या तो वो कैश में कलेक्ट होता होगा या उसके अकाउंट में डायरेक्टली आता होगा, यस और नो? प्रॉब्लम क्या है इधर? कितने इंडिविजुअल एंट्रीज चेक करोगे हर दिन में? हर शहर में कितने राइड्स होते हैं ओला के? और एक राइड मैक्सिमम कितने रुपए का रहेगा? 50 रुपए, 100 रुपए, 200 रुपए, 300 रुपए, 5,000 रुपए, बहुत ज्यादा हो गया तो विद इन द सिटी। डू यू गेट माई पॉइंट? रेवेन्यू कितना होगा? सम 100 करोड़। कितना भी चेक कर लो कभी कंफर्ट ही नहीं आएगा। इसके लिए तुम्हें चेक करना पड़ेगा कि जो फेयर कैलकुलेशन होता है वो सही है कि नहीं है। मतलब मुझे उसका सिस्टम चेक करना पड़ेगा, हाउ इज द फेयर कैलकुलेटेड एग्जैक्टली, कि कितना पैसा चार्ज करना चाहिए और जितना पैसा चार्ज किया है उतना पैसा रिसीव होता है क्या? अब कभी कभी कैसा होता है, तुमको क्या बोलेगा मेरे को, मेरे पेटीएम में 300 का बैलेंस है, मैं राइड लिया, स्टार्ट किया, एक्सपेक्टेड फेयर 350, वो तेरे को राइड एक्सेप्ट नहीं करेगा, वो बोलेगा इनसफिशिएंट बैलेंस इन पेटीएम, यस और नो? तुझे पहले बैलेंस ऐड करना पड़ेगा। और पेटीएम क्या करता है पता है क्या? पहले वो पैसा साइड में कर लेता है। तुम क्या सोचेगा पता है क्या? कार बुक किया, पेटीएम में 350 है, 350 है, रास्ते में पेटीएम यूज कर खाना और खरीद लिया, नहीं चलेगा पेटीएम। व्हाई? बिकॉज पेटीएम वो 300 ऑटोमेटिकली अपने सिस्टम के अंदर साइड में रख देगा। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? ये आपको चेक करना पड़ेगा। जब तक ये चेक नहीं कर सकते हो, अब आप बोलोगे सर ये मैं कैसे चेक करेगा? इसलिए तेरे पास लॉजिक रहेगा और आईटी वाले के पास कोडिंग रहेगा। तो जब साथ में आएगा तो समझ में आएगा वो ढंग से काम करता है कि नहीं करता। दैट इज कॉल्ड एज यूजिंग द वर्क ऑफ एन एक्सपर्ट, दैट इज कॉल्ड एज यूजिंग द वर्क ऑफ एन एक्सपर्ट। पर कम से कम तेरे को लॉजिक तो पता होना चाहिए मुझे चेक क्या करना है। उसी के लिए अलग अलग कैटेगरी के कंट्रोल्स पढ़ाए जाएंगे। बात समझ में आएगा? दूसरा क्वेश्चन पूछता हूँ, सिंपल। तुम अगर ओला या कहीं भी ट्रैवल कर रहे हो, तुम डेस्टिनेशन खुद चेंज कर सकता है क्या? कर सकता है। ड्राइवर चेंज कर सकता है क्या? उसका अलाउड नहीं होता। क्यों अलाउड नहीं है उसको? कस्टमर को इनकन्वीनियंस होगा। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? आप हर एक चीज किसको अलाउ किया किसको अलाउ नहीं किया है उसके पीछे सोचा होगा। यही डिजाइनिंग होता है रिस्क कंट्रोल का, यही डिजाइनिंग होता है रिस्क कंट्रोल का। दूसरा एग्जांपल बोलता हूं उसके पहले, 5 years back, सिंपल, ओला उबर वंस अगेन, सेम चीज। मेरे को यहां से लेकर के एयरपोर्ट जाने का है, वो मेरे को बोलता था एक्सपेक्टेड नॉर्मल फेयर मेरे हिसाब से 350 होना चाहिए। एक्चुअल फेयर 350 कभी नहीं होता था, एक्चुअल फेयर हमेशा अलग होता था, हमेशा अलग होता था। क्यों? इट डिपेंड्स अपॉन क्या रूट लिया उसने जाने के लिए। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? उसको समझा ये प्रॉब्लम है और कस्टमर का तकलीफ फेस करता है। क्यों? 7 किलोमीटर का स्ट्रेच एक ड्राइवर घुमा करके 9 किलोमीटर से लेके जाएगा, बिल आएगा 400 का। अब उसने क्या किया मालूम है क्या? गूगल मैप्स यूज करना है तेरे को, एंड उसने गूगल को पैसा पे करके ओला उबर के लिए अलग से गूगल मैप्स डेवलप कराया है। और अगर ड्राइवर मैप फॉलो नहीं करता है उसको चार्ज लगता है। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? एडिशनल कंट्रोल ऐड किया वापस से। आई एम ट्राइंग टू से ये बिजनेस जब आप रन करना शुरू करोगे तभी अलग अलग रिस्क और कंट्रोल ढूंढना शुरू करोगे। इमरजेंसी कॉल के लिए बटन ऐड कर दिया उसके अंदर। यू नो दैट इट्स नॉट इन आर सिटी बट इन बैंगलोर, इफ यू गो, इफ यू यूजिंग ओला, ओला के ऐप के ऊपर एक बटन प्रेस होता है बाय डिफॉल्ट। अगर कोई भी इमरजेंसी आपको ऐप के अंदर, लेट्स से कैब के अंदर ट्रैवल करते हुए लगता है, प्रेस ऑन दैट बटन, इट्स अ इमरजेंसी सिग्नल, दे विल सेंड अनदर कैब इमीडिएटली विद इन 15-20 मिनट्स एट दैट लोकेशन। दैट्स अ इमरजेंसी बटन। इंडिया पुणे वाला में है कि नहीं मुझे मालूम नहीं, पर बैंगलोर में एग्जिस्ट करता है 100%। दे ट्राइंग इन अ वन सिटी एंड देन दे विल मूव ऑन टू अदर सिटीज। आई एम जस्ट ट्राइंग टू गिव यू रेफरेंसेस। एवरी चैप्टर विल मेक सेंस इन अ डिफरेंट डिफरेंट वे।
बात समझ में आया क्या? नाउ हाउ आर वी गोइंग टू अप्रोच? देखो एक चैप्टर को जब आप देखोगे ना, नॉर्मली 100 पेज देखकर डर लगता है. मैंने क्या किया, हर चैप्टर को स्प्लिट किया अलग अलग पार्ट्स के अंदर. एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ आपको मैं. देखो चैप्टर वन, आपको दो मॉड्यूल मिलेंगे. मॉड्यूल नंबर वन में फर्स्ट टू चैप्टर्स रहने वाले हैं और हम पहले इन दोनों से शुरुआत करेंगे. आई टेल यू अ रीजन बिहाइंड दिस. ये दोनों एक्चुअली में अंडरस्टैंडिंग के लिए अच्छे हैं, एंड अगर आपका इसका अंडरस्टैंडिंग अच्छा रहा आपको ऑडिट में थोड़ा हेल्प मिलेगा, एंड चैप्टर नंबर थ्री के लिए हेल्प मिलेगा. बिकॉज थ्री जो है वो इन दोनों पर डिपेंडेंट है, डायरेक्टली उसको नहीं पढ़ा सकते. फिर हम जाएंगे चैप्टर नंबर फोर के ऊपर. वन टू के बाद में जाएंगे चैप्टर नंबर फोर के ऊपर जो आने वाला है हमारे मॉड्यूल नंबर टू के अंदर. ये हमारे 3, 4, 5. सो स्टार्ट विद चैप्टर वन एंड टू, देन विल गो टू चैप्टर नंबर फोर, देन विल गो टू फाइव, एंड देन इन द एंड विल कम टू चैप्टर नंबर थ्री. बिकॉज यहां पर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के बारे में बात हम लास्ट में करेंगे. डू यू गेट माई पॉइंट? इट्स कुछ कुछ एस्पेक्ट्स और रैम रोम का डेफिनेशन वगैरह है यार, इट्स सो सिंपल. कैश मेमोरी क्या होता है, मतलब जो बेसिक में बच्चों में दिखाते हैं ना, ये सीपीयू है, वो टाइप्स, वो हम लास्ट में डिस्कस करेंगे पूरा का पूरा. नाउ इफ यू रियलाइज एवरी चैप्टर आई हैव डिवाइडेड इनटू डिफरेंट पार्ट्स, ए बी सी डी. ये आईसीए मॉड्यूल में नहीं, आईसीए मॉड्यूल में पूरा 100 पेज का चैप्टर है पूरा का पूरा. पार्ट्स क्यों बनाए? देखो साइकोलॉजिकली 100 पेज दिया पढ़ गया. हर चैप्टर के अंदर आई बिलीव देर आर 2-3 पार्ट्स जो ट्रेवल करेंगे आपको, बाकी सारे पार्ट बहुत सिंपल रहेंगे. जितना आप सेग्रीगेशन करोगे उतना अंडरस्टैंडिंग इंप्रूव होगा, उतना कॉन्फिडेंस बढ़ेगा. तो आप रियलाइज करेंगे चैप्टर वन एंड टू विल गो वेरी वेरी स्मूथली, वेरी वेरी स्मूथली, देयर इज नथिंग. इन चैप्टर फोर ई कॉमर्स क्या होता है, रिस्क कंट्रोल, डिजिटल पेमेंट, ये सब आसान जाएगा. हमको यहां दोनों मेहनत करनी पड़ेगी, कंप्यूटिंग टेक्नोलॉजीज एंड क्लाउड कंप्यूटिंग. यहां पे ग्रिड कंप्यूटिंग क्या होता है, मोबाइल कंप्यूटिंग क्या होता है आसान. थोड़ा सा कंटेंट ज्यादा लिखा हुआ है तो हमको समराइज और डिटेल में करना पड़ेगा, 2-3 क्वेश्चंस को और डिटेल में डिस्कस करना पड़ेगा, तब जाके वहां पर कंफर्ट आएगा. एंड देन लास्ट के अंदर जो है ना गाइडलाइंस एंड लॉज ऑफ ई कॉमर्स, मतलब इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट क्या बोलता है, वो सब आसान रहेगा कंपैरेटिवली. पार्ट्स में डिवाइड करने के पीछे ऑब्जेक्टिव है, साइकोलॉजिकली लगते रहेगा चैप्टर के अंदर 3 पार्ट खत्म हो गए, 2 ही पार्ट बाकी है, इन 3 में से मेरे को कोई तकलीफ नहीं है. आपको सिर्फ अपने आप को इवैल्यूएट करते रहना है पार्ट बाई पार्ट. इन पार्ट ए आई एम फेसिंग एनी प्रॉब्लम, इन पार्ट बी एम फेसिंग एनी प्रॉब्लम. इस तरीके से अगर मूव ऑन करेंगे बहुत आसान रहेगा, कंपैरेटिवली प्रॉब्लम नहीं आएगी. आफ्टर एवरी चैप्टर विल डिस्कस द क्वेश्चंस फ्रॉम लास्ट 4 रेलेवेंट अटेम्प्ट्स, उनमें क्या क्वेश्चन पूछे गए थे. बिकॉज इस सिलेबस को आकर के मई 18 से 4 अटेम्प्ट हुए अभी तक, 4 अटेम्प्ट में जो पूछा है वो हम डिस्कस कर लेंगे. तीसरा चीज, हर चैप्टर में कुछ चीजें जो मैं चाहूंगा हम समराइज करें. फॉर एग्जाम्पल बिजनेस प्रोसेस ऑटोमेशन के जो स्टेप्स होते हैं 8 स्टेप्स हैं, डिस्कस करेंगे, समझ लेंगे. मैं चाहूंगा उसको हम समराइज करें. स्टार्टिंग में मैं आपको हेल्प करेगा समराइज करने में. विद टाइम आई वुड एक्सपेक्ट आई विल गिव यू टाइम इन द क्लासरूम. आफ्टर डिस्कसिंग आपको खुद से लिखने का ट्राई करना पड़ेगा. बिकॉज आई टेल यू व्हाट, सिर्फ मेरे लिखवाने से कुछ नहीं होने वाला. अल्टीमेटली एग्जाम में तो खुद जाके लिखना ही पड़ेगा. तो एटलीस्ट आउट ऑफ लेट्स से 5 थिंग्स 3 में लिखाएगा, 2 आप लिखोगे, तो 10 में से 5 ही लिखेंगे जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो डिफिकल्ट होता है लिखने के अंदर, बाकी 5 आसान है, डिस्कस करके छोड़ देंगे. बात समझ में आया क्या? पक्का श्योर, कोई डाउट? अच्छा दूसरा चीज, फॉर रियली इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, कोई अच्छे वीडियोज है मेरे पास में, लाइक मैंने ऐसे वीडियोज अच्छे समझ कचरा नहीं, यू कैन लाइक रियली गुड वंस विच आई बिलीव कैन बी रियली रेलिवेंट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग. सो वॉट वी कैन डू इज एट द एंड ऑफ द लेक्चर, इन द मिडल ऑफ द लेक्चर, देर इज नो पॉइंट डूइंग दिस. आप कहीं अलग दुनिया में पहुंच जाओगे, वापस आना नहीं चाहोगे, समझ लो मेरा बात. सो आई वुड वॉन्ट, लेक्चर खत्म हो जाएगा, आखिरी के 5-7 मिनट विल सेव इट फॉर द वीडियो. लाइक उस रेलेवेंट कॉन्सेप्ट रिलेटेड एक अच्छा वीडियो रहेगा, वो हम देखेंगे, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे. फॉर एग्जाम्पल IBM, मालूम है IBM? डू यू नो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस? तो IBM ने एक नया प्रोडक्ट बनाया है, क्वांटम कंप्यूटर्स, दैट इज अ टेक्नोलॉजी. द प्रोडक्ट इज वॉटसन, कभी टाइम मिले तो पढ़ना है इसके बारे में. IBM वॉटसन, WATS1, मैं आपको वीडियो दिखाएगा उसके ऊपर. बहुत ब्रिलियंट है, बहुत ब्रिलियंट टेक्नोलॉजी है. दैट इज गोइंग टू बी लाइक अपना गूगल असिस्टेंट है, गूगल असिस्टेंट है बेसिकली, वो प्रोफेशनल वर्जन ऑफ गूगल असिस्टेंट है फॉर मेडिकल साइंस, फॉर यू नो रिसर्च एनालिस्ट. बहुत ब्रिलियंट चीज है, मतलब बेसिकली इट्स अ डिफरेंट लेवल ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. पर पता है क्या, उसको डिस्कस करने कम मजा आएगा जब हम चैप्टर फोर में हमारा घटिया ई कॉमर्स खत्म कर लेंगे, समझ रहे हो? जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में डेफिनेशन दिए वो खत्म कर लेंगे, मशीन लर्निंग की डेफिनेशन खत्म कर लेंगे, फिर हम उस वीडियो को देखेंगे. डू गेट माई पॉइंट? फिर यू नो सी व्हाट आई हैव डन इज ऑल द पीपल हु आर वर्किंग इन डिफरेंट कंपनीज जिनको मैं जानता हूँ, मैं उनसे बात एक ही चीज के लिए करता हूँ, मैं बहुत सेल्फिश आदमी हूँ, इन्फॉर्मेशन लेने के लिए.
I just want new aspects, new ideas, because it's really important to discuss in the classroom. खुद को भी मजा आता है, तुम्हें भी मजा आएगा, वरना सेम चीज पढ़ाने में हार्डवेयर क्या सॉफ्टवेयर क्या, मैं भी बोर हो जाएगा, तू भी बोर हो जाएगा. डू यू गेट माई पॉइंट? हाँ. आई कैनॉट डांस, आई कैनॉट सिंग, आई हैव लिमिटेशन, इनहेरेंट लिमिटेशंस, समझ में मेरा बात. बट आई डू बिलीव इफ यू वॉन्ट गुड एग्जाम्पल्स आई कैन गिव, इफ यू बिलीव यू वॉन्ट टू सी अ गुड वीडियो विच मेक सेंस आई कैन डू दैट. रेस्ट यू नीड टू पुट एन एफर्ट. इट्स डेफिनेटली अ ड्राई सब्जेक्ट, नॉट जस्ट दिस, ऑल थियरी सब्जेक्ट्स आर ड्राई. इट्स ऑन यू, डू यू वॉन्ट टू रिलेट टू इट. It's on you. Do you want to connect with that and proceed ahead? उस तरीके से हम आगे बढ़ सकते हैं. बात समझ में आया क्या? पक्का? Sure. Any doubts to anyone? किस तरीके से हम approach करने हैं? उसमें किसी को doubt है क्या? No? चलो let's proceed then. आगे बढ़ते हैं फिर, कोई दिक्कत नहीं है. तुमने first day expect किया था time pass होगा ना, बहुत गलत expectation. ठीक है, अभी के लिए हमने दो प्रोसेस डिस्कस किए थे, सिर्फ एक आखिरी चीज बाकी है, मैनेजमेंट प्रोसेस, उसको डिस्कस करेंगे, देन आई लीव यू. ठीक है, कम बैक टू द टॉपिक. हमने तीन कैटेगरीज के बिजनेस प्रोसेस को डिस्कस करना शुरू करना शुरू किया था. लेट्स गो टू द लास्ट वन, दैट इज कॉल्ड एज मैनेजमेंट प्रोसेस. लिखो पॉइंट नंबर 3, मैनेजमेंट प्रोसेस. नंबर 3, मैनेजमेंट प्रोसेसेस. नीचे लिखो फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल बजटिंग, फॉर एग्जाम्पल बजटिंग. नाउ कैन यू सी, एक एग्जाम्पल दिया बजटिंग का, कुछ टर्म्स दिए, दो मिनट के लिए डिस्कस करते हैं. अगर आपने बजट्स को सुना होगा तो आपको पक्का समझ में आएगा. विजन क्या है, मैंने आपको समझाया था ये चीज, बेसिकली आप क्या अचीव करना चाहते हो. लेट्स सेकंड एग्जाम्पल, डीमार्ट ने प्लान बनाया, फ्रॉम 180 स्टोर्स वी वांट टू गो टू 1000 स्टोर्स, दैट इज अ विजन. कैन यू सी सेकंड वर्ड, स्ट्रेटेजिक प्लान, हाउ टू रीच दैट 1000 स्टोर. उसके लिए मुझे एक स्ट्रेटजी बनाना पड़ेगा. तो बेसिकली जहां मैं हूं वो मेरा मिशन है, यहां से मैं कहां जाना चाहता हूं वो मेरा विजन है. जहां मैं हूं और मैं कहां जाना चाहता हूं उसके लिए क्या है, विजन है. यहां तक पहुंचने के लिए मुझे एक पाथ क्रिएट करना पड़ेगा. वो पाथ मेरे लिए क्या कहलाएगा, स्ट्रेटेजिक पाथ बोल दो या स्ट्रेटेजिक प्लान कहलाएगा. यही हम स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के अंदर भी पढ़ने वाले हैं, अलग अलग स्ट्रेटेजिक प्लान क्या होते हैं. तो कहना इसे आदमी एक विजन बनाता है, स्ट्रेटेजिक प्लान बनाता है. कहना थर्ड पॉइंट, बिजनेस गोल्स. कहना इसे याद रखो, हमेशा ये गोल्स हमारे ऑब्जेक्टिव से कनेक्टेड रहेंगे, हमारे विजन से कनेक्टेड रहेंगे. एज अ बिजनेस आप क्या अचीव करना चाहते हैं. कहना इसे जब मैं 1000 स्टोर पे पहुंचेगा मेरे रेवेन्यू प्रोजेक्शंस भी बदलेंगे, वो मेरे लिए रेवेन्यू प्रोजेक्शन क्रिएट करेगा. कहना इसे सिर्फ रेवेन्यू नहीं, कॉस्ट प्रोजेक्शन भी बदलना चाहिए उसके लिए आइडियली, उससे मेरा प्रॉफिट पे इंपैक्ट आएगा 100%. जब मुझे सब कुछ रियलिस्टिक लगेगा तब मैं बोर्ड से अप्रूवल लेगा. एक रिसेंट एग्जाम्पल छोटा सा बोलता हूं, शायद समझ में आएगा आपको. करंटली वुड हैव हर्ड ऑफ दिस, यस बैंक, सिचुएशन खराब है, समझ रहे हो. बट आई थिंक 29th को ही बोर्ड मीटिंग था उनका, 29th को क्या था उनका बोर्ड मीटिंग था. देर गेटिंग न्यू इन्वेस्टर्स, देर गेटिंग न्यू इन्वेस्टर्स. उनको बेसिकली $1.5 billion का फंडिंग चाहिए. कितने का चाहिए? $1.5 billion का. क्यों चाहिए? क्योंकि यस बैंक का जो बिजनेस मॉडल था ना वो अच्छा था बहुत सालों तक. प्रॉब्लम आया द फाउंडर राणा कपूर, यू नो राणा कपूर, ही वाज द फाउंडर ऑफ यस बैंक, जिसने यस बैंक शुरू किया था. यस बैंक इंडिया का 4th लार्जेस्ट प्राइवेट बैंक था एक जमाने के अंदर. एंड जो ग्रोथ यस बैंक ने दिखाया था ईयर ऑन ईयर, वो ग्रोथ किसी बैंक ने नहीं दिखाया था इंडिया के अंदर. क्योंकि यस बैंक वॉज ऑलवेज अबाउट कॉर्पोरेट लेंडिंग, इट वॉज ऑलवेज अबाउट कंपनीज को लोन देता था. क्या करता था? कंपनीज को लोन देता था. दे यूज टू बोरो मनी एट अ वेरी चीप रेट फ्रॉम यू नो अपना जैपनीज बैंक्स. 1% 2% पे बोरो करता था एंड 10-12% पे इंडिया के अंदर लोन देता था, समझ रहे हो. प्रॉब्लम क्या है लोन देने के अंदर? एक ही, एनपीए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट. सुना होगा आपने, द बिगेस्ट कंसर्न ऑफ बैंक इज नॉन परफॉर्मिंग एसेट. तो यस बैंक के केस में ऐसा बोलते हैं एनपीएस का नंबर बहुत बढ़ गया था. राणा कपूर ने वो नंबर हाइड किया था. नंबर क्या किया था? हाइड किया था. नाउ मतलब बेसिकली उसके लिए प्रोविजन नहीं बनाया था. क्या नहीं बनाया था? प्रोविजन नहीं बनाया था. सो इमीडिएटली इट केम इनटू आरबीआई आईज, आरबीआई ने उसके ऊपर एक्शन लिया, राणा कपूर को स्टेप डाउन करना पड़ा. फाइनली आरबीआई ने फोर्सफुली राणा कपूर को यस बैंक से पूरा बाहर निकाल दिया. राणा कपूर हैड टू सेल एवरीथिंग, अदरवाइज यस बैंक पूरा खत्म हो जाता. राणा कपूर को फाइनली, जो फाउंडर था बैंक का, उसको पूरा एग्जिट करवा दिया. अभी द कंपनी इज इन अ वेरी ओके पोजिशन. पर यहां से ग्रोथ के लिए क्या चाहिए? पैसा चाहिए. देखो बैंक को क्या करने का बिजनेस कहां से आता है? बैंक का लेंडिंग से. लोगों को लोन देगा तभी उसको इंटरेस्ट मिल करके पैसा बनना शुरू होगा. लोन देने के लिए उसको भी तो पैसा लगने वाला है.
कैन आई से मेरे को सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट क्या, फंड का रिक्वायरमेंट है. तो इमीडिएट बेसिस पे फंडिंग रिक्वायरमेंट जो निकाला गया, रवनीत गिल उज द सीईओ ऑफ द बैंक, इमीडिएट बेसिस पे उसने बोला मेरे को फंडिंग चाहिए लेट्स से 1.5 बिलियन डॉलर का. 1.5 बिलियन डॉलर दूसरा बैंक देने को तैयार नहीं है, तो मुझे क्या चाहिए, इन्वेस्टर चाहिए. क्या चाहिए, इन्वेस्टर. एक होता है लोन से पैसा लेना, दूसरा होता है इन्वेस्टमेंट लेकर के आना. इन्वेस्टमेंट इज ऑलवेज अ सेफर बेट. व्हाई, फिक्स्ड कंपोनेंट कुछ नहीं होता. लोन लिया अगर बैंक ने तो बैंक को भी लोन के ऊपर इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा. इन्वेस्टर से पैसा लिया उसके ऊपर इंटरेस्ट पे नहीं करना पड़ता है, उसके ऊपर डिविडेंड मिलेगा या उसको वेल्थ मैक्सिमाइजेशन मिलेगा अगर बैंक अच्छा करेगा तो. फिक्स्ड कॉस्ट कॉन्सेप्ट नहीं होता है. क्या नहीं होता है, फिक्स्ड कॉस्ट. आई एम ट्राइंग टू से जस्ट थिंक फ्रॉम अ बैंक पॉइंट ऑफ व्यू. उन्होंने पूरा प्लान बनाया होगा, मैप आउट किया होगा, बोर्ड के सामने प्रेजेंट किया होगा. अब फाइनली बोर्ड उसको या तो अप्रूव करेगा डिसअप्रूव करेगा. कैन आई से जस्ट थिंक अबाउट दिस, ये पूरा जो स्ट्रेटेजिक प्लान है ये अल्टीमेटली एक बैंक के लोन देने से लेकर के अकाउंट ओपन करने से, मतलब हर प्रोसेस को इंपैक्ट करेगा. तो बजटिंग जो है वो हमेशा एक टॉप लेवल मॉनिटरिंग प्रोसेस है. क्या है, टॉप लेवल मॉनिटरिंग. हम बेसिकली यहां पे पूरा पाथ बना के दे रहे हैं. आने वाले 5 साल यस बैंक जो भी करेगा उस पाथ के अंदर काम कर रहा है क्या. अगर उस पाथ के बाहर जा रहा है कहीं पर भी तो मुझे इमीजिएट पता चल जाएगा वी आर डूइंग समथिंग रॉन्ग फॉर श्योर. बेसिकली ये आपके लिए ना एक सर्कल बना रहा है. बजट मतलब एक सर्कल बना रहा है. आपके सारे प्रोसेस इसके अंदर अंदर होने चाहिए और ये हमको इवैल्यूएट करता रहना पड़ेगा. मतलब फॉर एग्जांपल हमने 1.5 बिलियन बोरो किया, अब ये इमीडिएटली पूरा का पूरा किसी एक इंडिविजुअल कंपनी को लोन भी नहीं दे सकते. हमको लोन देने से पहले भी केयरफुल रहना पड़ेगा. लोन किसको दे रहे हैं, कितना इंटरेस्ट मिलेगा, सब कुछ डिफाइन करना पड़ेगा. मतलब हर बिजनेस का इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट क्वेश्चन किया जाएगा. क्रेडिट कार्ड देने से पहले यस बैंक सोचेगा आज की तारीख में, कोटक बैंक नहीं सोचेगा क्योंकि वो अच्छा काम कर रहा है, एचडीएफसी नहीं सोचेगा, पर यस बैंक ज्यादा कंसर्न रहेगा बिकॉज उसका जो क्लाउड है, उसका जो बबल है वो छोटा है आज की तारीख में. उसके पास जो फंडिंग है वो काफी कम है कंपैरेटिवली, पर उसको उस फंडिंग के अंदर अच्छा काम करना पड़ेगा ताकि वो अच्छा ग्रोथ दिखाए. अगर वो 1.5 बिलियन से अच्छा ग्रोथ दिखाएगा पता क्या होगा, सिंपल बात बोलता हूं. यस बैंक का स्टॉक वैल्यू था 400 रुपए. कितना वैल्यू था, 400 रुपए. आज वैल्यू कितना वैल्यू में गया, 70 रुपए. 70 रुपए राउंड फिगर करता हूं मैं. 70 रुपीज पे यस बैंक की जो मार्केट वैल्यू है That is 20,000 crore. Just think how much it was when the value was 400. आज जो investment आ रहा है वो 20,000 crore की valuation पे आ रहा है. 10% चाहिए, मतलब I have to pay only 2,000 crore. Do you get my point? If I say it will become 10 times, that means it will become 2 lakh crore. Do you get my point? उसका 10% के लिए मेरे को और ज्यादा पैसा पे करना पड़ेगा. आज 2000 crore में 10% मिल रहा है, 20,000 crore में 10% मिलेगा. बैंक का बार्गेनिंग पावर बढ़ेगा अगर बैंक सब कुछ इस बबल के अंदर करके अच्छे से अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करता आने वाले 4-5 साल के अंदर. ये पूरा वैल्यूएशन गेम होता है गाइस. इसलिए बजटिंग ना लोग बोलते हैं बहुत ही यूजलेस प्रोसेस है, ये सिर्फ टॉप लेवल मैनेजमेंट के लिए रेलेवेंट प्रोसेस होता है क्योंकि उनको ही समझता है ये कंपनी किस तरीके से आगे ग्रो करेगा. बात समझ में आएगा. सिंपल शब्दों में मैनेजमेंट प्रोसेस का मतलब होता है मॉनिटर करना, इवैल्यूएट करना कि हमारे जो ऑपरेशनल प्रोसेस और सपोर्टिंग प्रोसेस जिस तरीके से काम कर रहे हैं ना वो ठीक तरीके से काम हो रहा है या नहीं हो रहा है. नीचे लिखो, अंडर दैट राइट डाउन. मैनेजमेंट प्रोसेसेस इन्वॉल्व्स, मैनेजमेंट प्रोसेसेस इन्वॉल्व्स मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन, मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन, मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन ऑफ एंटिटीज कंट्रोल एक्टिविटीज, ऑफ एंटिटीज कंट्रोल एक्टिविटीज रिलेटेड टू ऑपरेशनल एंड सपोर्टिंग बिजनेस प्रोसेसेस, रिलेटेड टू ऑपरेशनल एंड सपोर्टिंग बिजनेस प्रोसेसेस. Operational and supporting business processes. Full stop, continue. Management processes also do not provide. Management processes also do not provide value. Do not provide value directly to customers. Directly to customers. However, it has direct impact. However, it has direct impact
on the efficiency of organization. Direct impact on the efficiency of organization. अब आप नोटिस करेंगे सपोर्टिंग और मैनेजमेंट ऑलमोस्ट सेम लगेंगे आपको. देखो सपोर्टिंग मैनेजमेंट दोनों ही कस्टमर को डायरेक्टली वैल्यू एड नहीं करता है, पर दोनों ही आपके कंपनी का एफिशिएंसी इंप्रूव कर रहे हैं. पर ध्यान रखना डिफरेंस है, सपोर्टिंग काम करता है ऑपरेशनल प्रोसेसेस के साथ, सपोर्टिंग काम करता है ऑपरेशनल प्रोसेसेस के साथ में, और जो मैनेजमेंट है वो इन दोनों को इवैल्यूएट कर रहा है. जो मैनेजमेंट क्या कर रहा है, इन दोनों को इवैल्यूएट कर रहा है. यू कैन समराइज इट लाइक दिस, फॉर एग्जांपल ऑपरेशनल प्रोसेसेस, इसके साथ में आपको सपोर्टिंग प्रोसेस चाहिए ताकि ये ढंग से काम कर सकता है. इन दोनों को इवैल्यूएट करने के लिए आपको मैनेजमेंट प्रोसेसेस चाहिए. तो एक्चुअली में अगर आप मुझे पूछोगे ना ओवरऑल एफिशिएंसी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट प्रोसेस है. सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? मैनेजमेंट प्रोसेस. क्योंकि सपोर्टिंग प्रोसेस क्या होता है ना, वो इंडिविजुअल ऑपरेटिंग प्रोसेस साथ में काम करेगा. मतलब कैन आई से सपोर्टिंग प्रोसेस, फॉर एग्जांपल एचआर, एचआर कैन हेल्प द परचेस डिपार्टमेंट टू वर्क वेल, इट कैन हेल्प द सेल्स डिपार्टमेंट टू वर्क वेल. आप मेरा बात समझ रहे हो क्या? वो इंडिविजुअल ऑपरेशंस को हेल्प कर रहा है. इन सबको ओवरऑल लेवल पे इवैल्यूएट करने के लिए आपको कौन सा प्रोसेस चाहिए? मैनेजमेंट. रादर द लुक एट द वर्ड ओनली, मैनेजमेंट का मतलब है यहां पे टेक्निकली टॉप लेवल मैनेजमेंट कमिंग हियर एंड इवैल्यूएटिंग एवरीथिंग इन द कंपनी. टॉप लेवल मैनेजमेंट कमिंग एंड इवैल्यूएटिंग एवरीथिंग इन द कंपनी, क्यों ढंग से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है. बात समझ में आया क्या? अगर आप MBA पढ़ेंगे तो उसके अंदर जो बेसिक मैनेजमेंट का डेफिनेशन होता है ना, वो यही पढ़ाते हैं, इन इंश्योरिंग एवरीथिंग इन द कंपनी वेदर इट्स गोइंग इन द राइट डायरेक्शन और नॉट. मैनेजमेंट का काम होता है इंश्योर करना वेदर एवरीथिंग इन कंपनी इज गोइंग इन राइट डायरेक्शन और नॉट. मतलब क्या? परचेस ढंग से काम कर रहा है, सेल्स ढंग से काम कर रहा है, R&D डिपार्टमेंट ढंग से काम कर रहा है, आफ्टर सेल्स सर्विस अच्छे से काम कर रहा है, HR ढंग से काम कर रहा है. मतलब हर डिपार्टमेंट को जो काम दिया था वो ढंग से हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये चेक करने का काम किसका है? टॉप लेवल मैनेजमेंट का है. कैन आई से दैट इज बेसिकली मॉनिटरिंग एवरीथिंग इन द कंपनी. डू यू समझ में आया क्या? बजटिंग इज जस्ट वन टूल, बजटिंग इज जस्ट वन टूल टू इवैल्यूएट. अभी गुड, पक्का श्योर? आज के लिए विल स्टॉप हियर ओनली, बट अभी के लिए सिर्फ एक रेफरेंस पॉइंट. चैप्टर वन से शुरू करने वाले हैं एंड यू नीड टू बी अवेयर ऑफ वन थिंग. हम सिंपल पाथ जो ई कॉमर्स वाला वो नहीं लेंगे, बाद में लेंगे, उधर जाएंगे आराम से. यहाँ पर थोड़ा आपको टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा. चैप्टर वन विल हैव लॉट ऑफ रेलेवेंस ऑफ ऑडिटिंग एज वेल, बिकॉज रिस्क कंट्रोल क्या होता है, फिर एक वर्ड सुना होगा आपने इंटरनल कंट्रोल का डेफिनेशन क्या होता है, फिर एक वर्ड है इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल क्या होता है, फिर लॉ में आपको कुछ सेक्शंस पढ़ाए होंगे 128, 138, 148 पढ़ाएंगे सेक्शंस, उनका रेलेवेंस आएगा धीरे धीरे. वो सब कुछ इसमें कनेक्टेड है. सेक्शन 143 का रेलेवेंस यहाँ पर आने वाला है, ऑडिटर्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज वाला पार्ट यहाँ पर आएगा. इट्स ऑल कनेक्टेड. आपको स्लोली स्लोली धीरे धीरे बढ़ना शुरू करेंगे. अभी गुड, दिस इज मोर लाइक एन इंट्रोडक्शन. टुमारो विल स्टार्ट विथ फ्रेश स्टार्ट विथ चैप्टर नंबर 1. अभी गुड, थैंक यू.